Good morning, Praveen ji. I Very think good, sir. Very good yes. morning. Please, please. Can you hear me? Yes, sir, absolutely yes, fine. Yes. Okay. So this is a wonderful Thursday morning once again. I just want to change my camera. I think my camera is going to be today my FaceTime. Yeah. Okay. Good HD. Yes. So I think a lot of people here, lovely people. Good morning, everybody. So Praveen ji, my voice is audible. Yes, sir. Absolutely fine. Pakka. Good. Audible, sir, audible. We have crossed 1,000 already. Already 1,000 today, right? Yeah, and yeah. Some 200-300 people are waiting in waiting room, and some 400 people are waiting outside the waiting room. 300 in waiting room. Yes, sir. My voice is clear, Praveenji. Yeah. I think it was a little. I mean, a little far actually. Okay, now I'm thinking. Once again, I'm just setting the. Yeah. My voice should be now okay, right? You can increase a little bit, sir. You can increase a little bit. Okay. Is it okay now? Yes. Perfect. Little more, if it's possible. One second. Now. Yeah. Perfect. Perfect. Okay, good. So, good morning, everybody. Praveen ji sitting with his co-applicant. Madam, good morning, both of you in front of Viva Tower. Very, very nice to see. Good. Sabhi log apna background is tarah laga denge, toh bahut achha rahega, right? So, nice. Thank you very much. So, I think we have to go to the presentation now directly. So, and I think chat box is open. So, I want to listen to all of you. Aap log kaise hain? Ek baar chat box mein jaiye. How you are feeling today, please type it in the chat box. I'm very excited. Go to the chat box. Okay, type it. Praveen ji, can you read it out for me? Yes, I will read it definitely. Awesome, nice, I'm fantastic, excited, great, wonderful, Superb ji, and Jabardast, and a lot of things, excellent, energetic, feeling awesome, and very nice, fine, and superb, fantastic, sir. Excited, sir. Jabardast, same thing. Are both are superb. I mean, maximum jo are na positivity. Some superb. Some mentioned excited and happy. Powerful morning, sir. Powerful morning. Okay. Yeah. Powerful morning. And awesome. Very excited. And how about you? Somebody's asking. How about you also? Somebody. Okay. And they're asking me. Okay. I am doing fantastic. I'm very, very good. Very good. Great feeling, sir. And Jabardast, Shantar. Okay. Jabardast bol rahe. And bahut badhiya bol rahe. Excited by, for your training and lovable 1,000 voltage, sir. Feeling that they're having the 1,000 voltage energy. Shubhadeya, and from Canada, somebody from Shubhadeya, they said it's very knowledgeable. And Guruvar, yes, Guruvar ke bare mein. Somebody from Assam said awesome. And life-changing morning, somebody said. Lot many, sir. Okay, wonderful. So people are very excited for today morning. So thank you very much for all the lovely response. Hum log abhi, we will go into the slides now. So last week we had the session. Kitne log last week ka session, kitne logon ko yaad hai, ek baar type kijiye. Type it in the chat box. What was the last session? What was the last session? Do you remember? Yaad hai aap logon? Yes. Show the plan, STP, yes. STP, okay, good. Yes, boss are liquid. Wonderful. Okay, good. So we have the people who have participated, right? Praveen ji, 1K is over. We are unable to allow people. Yeah, 1K, 658 only, 1K finished, 658. Okay, so good. So friends, again to remind you, we had the session जिसके अंदर फर्स्ट वी डिस्कस्ड अबाउट द ड्रीम्स एंड आफ्टर दैट वी हैड द लिस्ट मेकिंग एंड सिलेक्शन देन वी हैड द प्रोस्पेक्टिंग हुआ उसके बाद वी स्पोक अबाउट कॉन्टैक्ट एंड इनविटेशन हाउ टू इनवाइट पीपल और वहां से आगे वी स्पोक अबाउट आई थिंक द शो द प्लान लास्ट वीक एंड इस वीक का स्पेशल वेबिथॉन होगा इट इज अबाउट follow up, right? Which is a very, very important and very tricky and sometimes very, very interesting subject to learn. So now today, let us go into the slides of
follow-up. So basically, what do you understand? आप लोगों को क्या लगता है? Follow-up का मतलब क्या होता है? What is the meaning of follow-up? I want to listen to at least two people. Praveen ji, can you put Vishnu on the spotlight? Yes, sir, definitely. He is already in co-host. Yes. Vishnu ji, yes. Yes, sir, Vishnu. Good morning. Good morning, Vishnu. All the way from Golaghat, right? You're in Golaghat? Jorhat. Okay, right now you're done in Jorhat. Okay, you moved to Jorhat. I forgot that. Yes. So, Vishnu ji. Hello, Vishnu ji. Yes. I can hear him. Yeah, Vishnu ji is there. Praveen ji, yes, I think you're sitting in the outside, so you're not able to hear properly. Okay, then I'm coming inside. Earphone. Yes. I'll go inside the office. Yes. So Vishnu ji, good morning. And tell me, Vishnu ji, you are now a very successful entrepreneur in Indus Viva. What is your total earning from Indus Viva? Sir, 29 lakhs. 29 lakhs. Okay, you're an Emerald executive and 29 lakhs you have earned. So what do you understand? Aapko kya lagta hai? Follow ka matlab kya hai? What is the actual, just give me in a 30 seconds or 1 minute statement or a explanation, what is follow-up actually? ओके सर, फॉलो अप यही होता है, जितने भी लोगों को हम बिजनेस प्रेजेंटेशन देते हैं वो लोगों का कुछ 1-2% का कुछ डाउट होता है, वो डाउट क्लियर करके उनको हम समझाना है कि बिजनेस क्या है, और वो समझा के पेमेंट कलेक्ट करने का जो प्रोसेस है उसे फॉलो अप बोलते हैं। जैसे कि हम बीओपी में बिठाया, उसके बाद उनके साथ एक ट्राइपार्टी कॉल किया, वो भी एक फॉलो अप होता है। कभी कभी हम फिजिकली उनसे मिलते हैं, वो भी एक फॉलो अप होता है, क्योंकि लोगों के मन में कुछ निगेटिव आ जाता है, किसी से बात करता है और बहुत सारा मामा चाचा ऐसे लोगों से मिलता है, उसके बाद वो निगेटिव सोचता है, इसीलिए फॉलो अप जरूरी है सर, यही फॉलो अप है। ओके, सो आप अपनी टीम में फॉलो अप के लिए क्या सिखाते हैं? व्हाट डू यू फॉलो राइट नाउ? बिकॉज़ अभी पहले हम लोग वी वर मीटिंग द पीपल फिजिकली, राइट? So now we are not meeting them physically. So this is a different situation. So इस situation में आपको क्या लगता है? जैसे before we were doing the follow up physically, we were going and meeting somebody, किसी के घर पे जाते थे, उनके job जहाँ पर होता है या वहाँ पर उनका कोई दुकान है, तो we used to go there. वहां पर हम लोग जाते थे, अभी डिजिटली फॉलो अप करना पड़ता है. एंड वॉट इज यूर अंडरस्टैंडिंग अबाउट द डिजिटल फॉलो अप? पहले जो बीओपी देखता है वो डिजिटली बीओपी अटेंड करता है, हिंदी बीओपी हो या आसामी हो, जो भी हो, उसके बाद हम ट्राइपार्टी कॉल करते हैं, जैसे कि जूम में हो सकता है, वो व्हाट्सएप में हो सकता है, अदरवाइज फोन कॉल में भी किसी से बात करते हैं, और उनके उनके साथ बात करने के बाद डायरेक्टली यही बताते हैं, कॉन्ग्रेचुलेशन, आपने आज हमारा एक बहुत अच्छा सेशन अटेंड किया। आप पहले ये बताइए, जो हम लोगों का प्रोडक्ट आपने देखा था उनमें से कौन सा प्रोडक्ट आपको अच्छा लगा, कौन सा प्रोडक्ट अच्छा लगा? और बहुत सारे लोग, जैसे कि स्टूडेंट ने स्पीच दिया था, एक हाउसवाइफ ने स्पीच दिया था, एक बिजनेसमैन ने स्पीच दिया था, उन सभी में से आपको कौन का किसका स्पीच सबसे अच्छा लगा, तब क्या होता है, उनका डायरेक्शन किसका स्पीच अच्छा है वहां पे आता है, और उनके साथ साथ उनका कुछ इंट्रोडक्शन जो सीनियर लीडर से, सपोज एक स्टार 250 डिस्ट्रीब्यूटर ने एक प्रोस्पेक्ट को लाया था, और उसका फॉलो अप जो प्रोसेस है वो प्रोसेस में एक रूबी एग्जीक्यूटिव, पार्ल एग्जीक्यूटिव या एमराल्ड एग्जीक्यूटिव कोई भी रहता है उनका ट्राइपार्टी कॉल में, और उसके साथ जब इंट्रोडक्शन होता है, इंट्रोडक्शन के बाद एक रिलेशनशिप 30 सेकंड या 1 मिनट में एक अच्छा रिलेशनशिप बिल्ड करके उनके साथ हम यही बात करते हैं, क्योंकि अगर आप आज बिजनेस स्टार्ट करेंगे आपके लिए बहुत अच्छा होगा, और क्योंकि डिजिटली हम लोग बहुत सारा स्टेट में भी अभी बिजनेस कर रहे हैं, ऐसा करके उनके साथ बात करके, और ये पूछते हैं आपके पास पेटीएम या आपके पास फोन पे या गूगल पे ऐसा क्या है जिसके जरिए आप अभी पैसा ट्रांसफर कर सकते हैं, कोई बोलता है ऐसा नहीं है, उसके बाद हम आईडी लॉगिन करके डायरेक्टली एक्टिवेशन के लिए बोलते हैं सर, ऐसे वेरी गुड। सो बेसिकली विष्णु जी, डिजिटली और फिजिकली जो फॉलो अप करते थे, इसके अंदर आपका एक्सपीरियंस क्या? अभी इसके अंदर भी आपका 1 quarter 3 months एक्सपीरियंस हो गया डिजिटली भी, इससे पहले आप फिजिकली करते थे? सो स्पेशली यू आर बिल्डिंग बिजनेस इन द रूरल पार्ट ऑफ असम, जहां पर इंटरनेट या कभी कभी स्मार्टफोन लोगों के पास नहीं होता है, सो डिजिटली भी आप कर रहे हैं अभी, तो फिजिकली फॉलो अप करना, डिजिटली फॉलो करना, इसके अंदर फंडामेंटल डिफरेंस आपको क्या लगा? ओके सो फिजिकली एंड डिजिटली में बहुत सारा डिफरेंस है। पहला तो बात है, फिजिकली बिजनेस करने के लिए बहुत सारा पैसा खर्च होता था,
जैसे कि हम लोग कार लेके किसी के घर में जाना पड़ता था, बाइक लेके जाना पड़ता था, वो एक डिसएडवांटेज था फिजिकली मिलने के लिए। और दूसरा बात है, जिन लोगों के पास बाइक है वो लोगों के लिए भी तकलीफ था, क्योंकि फिजिकली फॉलोअप करने के लिए हम लोग साथ में प्रोडक्ट कुछ ऐसा लेके जा सकते थे, और वहाँ प्रोडक्ट लेके जाने के लिए बाइक में कुछ प्रॉब्लम होता है, और बारिश आ गया ज्यादा सन ऐसा कुछ हो गया तो प्रॉब्लम होता है। लेकिन डिजिटली बहुत सिंपल हो गया। डिजिटली हम ऐसा कर सकते हैं, एक स्टूडेंट से पहले हमारा जो संडे बीओपी होता था, वहाँ एक स्टूडेंट आता था बीओपी देखने के लिए, और उसके बाद घर में जाके मम्मी पापा को भी समझाना पड़ता था। लेकिन अभी ऐसा हो गया, हम बिजनेस जब दिखाते हैं तभी मम्मी पापा के साथ उनको बिजनेस समझाते हैं, अगर हस्बैंड को बिजनेस दिखाते हैं तो को एप्लीकेंट के साथ उसका वाइफ के साथ बिजनेस दिखाता है। इसीलिए डिजिटली ज्यादा एडवांटेज हो रहा है, और डिजिटली लोगों को समझाने के लिए भी अच्छा हो रहा है, क्योंकि अभी कोरोना का सिचुएशन है, लोग फिजिकली मिलना नहीं चाहते हैं, और इसीलिए बहुत सारा एडवांटेज हो रहा है सर। और अभी और सबसे ज्यादा एडवांटेज इसीलिए हो रहा है कि डिजिटली हम हर हफ्ते आपसे मिल पा रहे हैं, ये बहुत अच्छा अच्छा, एडवांटेज सभी लोगों के लिए हो रहा गुड। है। सो आपको लग रहा है कि डिजिटल एंड फिजिकल में आपका मेजर डिफरेंस ये है कि डिजिटली बहुत इजी हो गया है, यस सर, यस सर, यस सर, और बहुत आपने इजी। एक और पॉइंट बताया यहां पर, डिजिटली फॉलो अप करना इजी है, सेकंड थिंग लिवरेजिंग आपका हो गया, आपका एक्सपेंस भी लो हो गया है, हाँ, सर। एंड और ये पूरा ऐसा ई ऐसा भी कैम्पू बिल। और एक पॉइंट मैं बताना चाहता हूँ। फिजिकली बिजनेस करने में करने के लिए क्या होता था, किसी से मिलने के लिए, सपोज हम 20 मिनट्स या 30 मिनट्स किसी से बात करना है, लेकिन बहुत सारा टाइम वेस्ट करके उनके पास जाना पड़ता था। लेकिन ट्रेवलिंग, अभी एक घंटे में हम बहुत सारे लोगों से भी बात कर सकते हैं, ऐसा कुछ एडवांटेज हुआ है। थैंक वंडरफुल वंडरफुल, थैंक यू वेरी मच। सो यू सर, थैंक यू। थैंक यू बिष्णु, गोइंग बैक नाउ। सो फ्रेंड्स, एक्चुअली फॉलो अप इज अ वंडरफुल वंडरफुल प्रोसेस। जैसे फॉर एग्जांपल, आई थिंक प्रवीण जी, माय वॉइस इज ओके? यस सर, एब्सोल्युटली फाइन फाइन एंड फाइन। हाउ मेनी पीपल इनसाइड? 1,000 पीपल? ओ गॉड, One 1,000। still एंड वेटिंग रूम, हाउ मेनी पीपल इन द वेटिंग रूम? waiting. I think more than now I think 10 people are there actually. You're able to see the waiting room? Whenever they come, I mean they come, no, that time I can make out. Okay. Right. Anyways. So my voice is very clear, na? Yes, clear, clear. Wonderful. So friends, actually follow up is a process जो प्रेजेंटेशन के बाद हमें करना होगा। फर्स्ट थिंग यू शुड रिमेंबर दिस, फॉलो अप इज अ प्रोसेस विच हैज टू हैपन आफ्टर द प्रेजेंटेशन, एंड नो प्रेजेंटेशन शुड हैपन विदाउट अ फॉलो अप। ये आपको याद रख लेना होगा। इफ योर प्रोस्पेक्ट और यू, आप या आपके प्रोस्पेक्ट, इफ यू आर नॉट रेडी टू डू द फॉलो अप, इट इज बेटर नॉट टू डू द प्रेजेंटेशन। सो फॉर एग्जाम्पल, हाउ मेनी ऑफ यू प्ले कैरम बोर्ड? प्लीज गिव मी येस इन द चैट बॉक्स। कितने लोग कैरम बोर्ड खेलते हैं? कैरम बोर्ड, कैरम बोर्ड। हाउ मेनी ऑफ यू लाइक टू प्ले कैरम बोर्ड? बिकॉज वेन एवर आई एम फ्री विथ माई सन, आई प्ले कैरम बोर्ड एट होम, बिकॉज वी लाइक स्पेंडिंग टाइम विथ ईच अदर। ओके, बहुत सारे लोग हैं यहाँ पर। ओके, सो कैरम बोर्ड में आई थिंक मोस्ट ऑफ यू नो वेरी वेल, वेन एवर यू स्कोर अ रेड, जब भी आप रेड स्कोर करते हैं, स्पेशली आपको क्या करना पड़ता है? वॉट यू आर सपोज टू डू वेन यू स्कोर अ रेड? Give me an answer. I want to see what is the answer, Praveen ji. It's Follow, check. follow, follow. Okay. follow the knight. People Okay, hit the follow, remember. take the cover. Okay. Follow, Good. follow, fine. Okay. Somebody said, I love Kiram. So many Okay, people are. target. One Target, more target, coin. target. Okay. So whenever you score a red, आप रेड जब भी स्कोर करते हैं, उसका फॉलो अप आपको यू हैव टू स्कोर अनदर रेड, करेक्ट ना प्रवीण जी? Yes, sir. राइट, अदरवाइज उस Another coin. Another coin. अनदर कॉइन। Fine, इफ यू sir. डोंट स्कोर अनदर कॉइन, व्हाट हैपेंस? अगर आप रेड के बाद एक और कॉइन नहीं डालते तो क्या होता है? You have to replace the red back. यू हैव टू ब्रिंग द Keep it रेड back. एंड कीप इट बैक, राइट? सो इट इज अ वेस्ट ऑफ योर एनर्जी, वेस्ट ऑफ योर एनर्जी। सो फॉलो अप हैज टू हैपन 100% सून आफ्टर द प्रेजेंटेशन। अब क्वेश्चन ये आता है कि सर, बिफोर वी वर डूइंग द यू नो फिजिकल फॉलो अप, नाउ इट्स डिजिटल। एक्चुअली मेनी पीपल, बहुत सारे लोगों का माइंडसेट ये है कि सर, हाउ इज इट पॉसिबल फॉर अस टू डू द फॉलो अप? आई नो मेनी पीपल, आई नॉट इन दिस
probably people in this, those who are outside, those who are not into the system, those who are, जो लोग अभी system के साथ align नहीं हुए हैं, बहुत सारे लोगों का mindset ये है कि sir physically ही follow up करना पड़ेगा, क्योंकि physically जाके मिलना है, one on one पे बैठना है, चाय पीना है, समोसा खाना है, उसके साथ ही follow up हो सकता है, otherwise follow up is not possible at all. Actually, billions of dollars of business happens through the digital arena. यह सबसे पहले आप लोगों को मैं बताना चाहता हूं. Mark Zuckerberg, the founder of CEO, जब वो billionaire बन गए थे, he was called as the accidental billionaire. Accidental billionaire because digital world के अंदर इतना advantage है कि without much time, the leverage of digitalization, digital platform की जो leverage है, उसके जरिए you can do wonders. सबसे पहले I want each of the participant first thing, because follow up is nothing but actually sales closing is nothing but the transference of your feeling. Transference of your feeling. यहां पर आपको जो लग रहा है वो feeling सामने वाला जो बंदा है उसके अंदर जब आप लाएंगे तो that is called the sales closing. So sales closing से पहले वो follow का process होता है. So first thing, what is that you have in your mind? This is very very important. Don't ever doubt. सबसे पहले never ever doubt that digitally हम follow up कर सकते हैं. मैं आपको I want to give you my example. मेरा करियर का बेस्ट अर्निंग, मेरा करियर का बेस्ट लर्निंग एंड करियर का बेस्ट इनकम ऑफलाइन पे नहीं हुआ, ऑनलाइन पर हो रहा है. राइट नाउ आई एम सिटिंग इन माय वीकली हाईएस्ट अर्निंग इन माय करियर. लास्ट वीक्स इनकम वाज 5.28 lakhs. मैं आपको बताना चाहता हूं दिस लिवरेज आई एम एबल टू सी ड्यू टू द डिजिटल वर्ल्ड. सो फर्स्ट थिंग, बिलीव इन द एडवांटेजेस ऑफ द डिजिटल वर्ल्ड. डिजिटल दुनिया के अंदर व्हाट आर द एडवांटेजेस, आई थिंक लास्ट वीक वी हैव ऑलरेडी स्पोकन, बट आई ऑल्सो वॉन्ट टू टेल यू इट इज वेरी मच पॉसिबल फॉर द business to happen in the digital world. So digital world ke andar follow up karna, it is much much better than the physical world. Digital world mein follow up karna, it is much better than the physical world. Main aapko ek simple example batata hu. For example, if I am doing a follow up on a Zoom call, koi kehta hai ki sir what do you call, some people are telling no actually ye sab bakwas hai, ye wo sab kuch jab bolte hain, to automatically अगर फिजिकल वर्ल्ड होता तो आपको उनको जाके मिलना है या लैपटॉप ओपन करना है, ये सब कुछ होता है. यहां पर इतना आसान है, यू कैन जस्ट क्लिक ऑन शेयर स्क्रीन, गो टू गूगल और यू कैन गो टू इंडस्ट्री वेबसाइट और iPulse.in, उस वेबसाइट पर जा सकते हैं. मतलब इट इज अ वेरी पावरफुल मीडिया of sharing the idea of what you have. Basically, that is what is the entire foundation of today's discussion. Ki follow up, hum digitally, actually physical world se aur behtareen and effective tarike se hum log kar paate hain. And let me give you one surprise. Kitne log surprise sunna chahte hain? Ek baar thumbs up dijiye ya chat box pe jaake boliye, I am ready. Give me a chat box reply. I am ready. I want to see that. Okay. Yes. I will give you a surprise. What can happen? Kamal kaise ho sakta hai digital dunya ke andar? I will just give you a surprise. Bahut sare log, let me tell you, bahut sare log jo physical dunya mein they were failures, atke hue the, bhatke hue the aur latke hue the, wo log डिजिटल दुनिया के अंदर कमाल का काम कर रहे हैं. पता है रीजन क्या है? रीजन इतना ही है, मैन टू मैन जब कम्युनिकेशन होता है, इस कम्युनिकेशन के अंदर बहुत सारा डिस्टॉर्शन होता था. डिस्टॉर्शन का मतलब, मैंने विष्णु को बोला कुछ उनके कान में और विष्णु जी ने सुना और मैंने जो कहा उसमें से विष्णु जी मे हियर मे बी 40% और विष्णु जी विशाल जी को बोलते हैं उस 40% में से उनको जो समझ में आया. तो विशाल जी को कितना समझ में आया? 40% में से मैंने जो 100% दिया उसमें से विष्णु ने 40% ट्रांसफर किया. तो अब द ट्रांसफर इज हैपनिंग फ्रॉम द ह्यूमन ब्रेन टू ह्यूमन ब्रेन.
राइट right? तो विष्णु जी से जब विशाल जी के पास इंफॉर्मेशन गया सो 40% हैज बिकम 20%, और विशाल जी जब उनके नेक्स्ट प्रवीण जी को समझाते हैं 40% में से 20 जो हुआ था 20 में से और 50% कट गया तो प्रवीण जी को मिलता है 10%। अब देखिए मैंने जो 100% बोला था वो धीरे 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 कम होते जा रहा है, फाइनली प्रवीण जी के पास जब पहुंचता है सो इट इज बिकमिंग एक्चुअली 10%। सो नेटवर्क मार्केटिंग वर्ल्ड या कम्युनिटी कॉमर्स दुनिया के अंदर सबसे बड़ा स्केप्टिसिज्म या नेगेटिविटी इस इंडस्ट्री का सबसे बड़ा मिसअंडरस्टैंडिंग हुआ है पब्लिक के अंदर। इसके जिम्मेदार कौन है? हम लोग खुद हैं। जाने अनजाने में नोइंगली और अनोइंगली वी हैव डन लॉट ऑफ मिस्टेक्स। नॉट वी, व्हेन आई से वी मैं सभी लोगों का एक रिप्रेजेंटेटिव बन के बोल रहा हूं। वी हैव डन लॉट ऑफ मिस्टेक। हम लोगों ने लोगों को बताया कि ये बहुत आसान है, आप आ जाओ दो लोगों को लेफ्ट राइट में ठोक दो, आपका सब कुछ हो जाएगा, लाइफ सेट हो जाएगा, ये हो जाएगा। तो इससे पहले फिजिकल वर्ल्ड में जो कम्युनिकेशन एरर होता था, द कम्युनिकेशन एरर व्हाट वाज हैपनिंग बिफोर, वो मुझे अब लग रहा है लास्ट वन क्वार्टर से 90% कंट्रोल पे आ गया है, 90% कंट्रोल पे आ गया। एंड बिकॉज ऑफ दैट, जब वो कम्युनिकेशन में कंट्रोल एरर कंट्रोल हो गया, अरे हम लोग एक्चुअली इतना ही एफर्ट फिजिकल दुनिया में भी डालते थे, लेकिन वहां पर क्या होता था, 10 आदमी से बात करोगे तो शायद यू आर एबल टू साइन अप 2 पीपल, यू आर एबल टू साइन अप 1 पर्सन। लेकिन डिजिटल दुनिया में नथिंग स्पेशल, हम लोग जो मेहनत फिजिकल वर्ल्ड में करते थे वो मेहनत अभी डिजिटली हम लोग ऑनलाइन कर रहे हैं, और ऑनलाइन दुनिया में हमारा जो एफर्ट है उसका रिजल्ट, उसका जो क्या बोले हम लोग, उसकी जो आउटपुट जो है वो हमें ज्यादा मिलने लगा। तो इसका नतीजा है कि लोग अब ज्यादा कमा रहे हैं। जितने भी लोग यहां पर मेरे साथ हैं, आप लोग जो फिजिकल वर्ल्ड में भी बिजनेस कर चुके हैं, रियल फिजिकल मीटिंग एंड मीटिंग पीपल एंड साइनिंग अप, अब जो डिजिटली कर रहे हैं, प्लीज चैट बॉक्स पे जाइए और मुझे बताइए अगर आपका डिजिटल में इनकम ज्यादा हुआ है तो प्लीज टाइप इन द चैट बॉक्स यस इट हैज इंक्रीज्ड। प्लीज टाइप इट चैट बॉक्स पे एक बार जाइए कृपया सभी लोग एंड टाइप इट यस इट हैज इंक्रीज्ड। मीनवाइल आई टेक अ सिप ऑफ आई चार्ज। यस, सी द आंसर, सी द आंसर, यस इट हैज इंक्रीज्ड। सो फर्स्ट थिंग हम लोग, लेट अस, थैंक यू सुपर्ब, दोज हु आर गिविंग मी द आंसर्स, lovely, thank you very much Praveen ji. See the waiting room, I think 1k, there are a lot of people trying to come in ab ye actually mara mari ho raha hai log andar aane ke liye yahan par. I'm very happy basically hum kuch kar pa rahe hain jab duniya so raha hai hum log jaag chuke hain. So apne aap ke liye ek bar taali bajaiye aur ye haath jo hai isko aise hi piche lekar jaiye aur apne aap ko boliye shabash beta ya bolo shabash beti, ये बोलना चाहिए शाबाश बेटा शाबाश बेटी, बिकॉज वो हजार लोग चैंपियंस जिन लोगों को आज प्रवेश मिला इस प्रोग्राम के अंदर उसमें से आप भी हैं। आपको पता होगा शायद कुछ समय पहले एक रेस हुआ था, देर वॉज अ रेस, when was this race actually? अगर आपके पास पैन कार्ड है तो प्लीज एवरीबडी टेक आउट योर पैन कार्ड और आधार कार्ड, अगर आपका पैन कार्ड आपके पास है या आधार कार्ड आपके पास है या पासपोर्ट है प्लीज टेक इट आउट। मैं अपना डीएल ले रहा हूं, यहाँ पर मेरे पास डीएल है तो उसको लीजिए। कितने लोगों को मिला एक बार स्क्रीन पे दिखाइए, अगर आपका पैन कार्ड हाथ में तो एक बार दिखाइए, प्लीज शो दिस, राइट? इफ यू हैव योर पैन कार्ड प्लीज शो मी, आई वांट टू सी इन द गैलरी, राइट? पैन कार्ड है आपके पास? Yes, Mr. Tanuj is showing PAN card. Thank you. PAN card, jitne bhi dikha rahe hain log. Agar soft copy hai, Lal Singh from Himachal. Good morning, Lal Singh ji. Kaise hain wahan par? Barf, badal phata abhi wahan par. Acha, abhi nahi. Thank you. Pahadon ke, like Himachal Pradesh, right? So PAN card aap logon ke paas hai. So if you can see, agar aap uske andar aapka date of birth dekh rahe hain, to ek bar, please, एक बार उस डेट ऑफ बर्थ को एक बार आप देख लीजिए। आपका डेट ऑफ बर्थ आपको समझ में आ गया ना? नो नीड टू टाइप द डेट ऑफ बर्थ। सो इफ यू आर एबल टू रीड योर डेट ऑफ बर्थ प्लीज टाइप यस इन द चैट बॉक्स, टेल मी यस, यस कहिए मुझे, यस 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 यस, ओके।
राइट. सो भाई क्यों आप लोगों को मैंने चैंपियन कहा, तो सबसे पहले ये डेट ऑफ बर्थ के बिल्कुल 9 महीने पहले, डेट ऑफ बर्थ के 9 महीने पहले एक रेस शुरू हुई थी, एक सेल का एक रेस शुरू हुई थी जिसके अंदर ट्रिलियंस ऑफ पार्टिसिपेंट्स थे, नॉट हंड्रेड्स नॉट थाउजेंड्स लेकिन ट्रिलियंस ऑफ पार्टिसिपेंट्स थे. उस ट्रिलियंस ऑफ पार्टिसिपेंट्स में से एक सेल ने क्या किया, बहुत सारे लोगों को धक्का मारा, बहुत सारे लोगों को पीछे छोड़ दिया, किसी के ऊपर चढ़ के आया और दौड़ते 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 एक सेल ने एक ट्रिलियन लोगों को पीछे छोड़ के अपना मंजिल तक पहुंचकर वो जीत हासिल कर लिया है, और वो है आप. आई वॉन्ट टू रिमाइंड यू दिस, वो है आप. उसका नतीजा 9 महीने के बाद आपका जन्म हुआ. तो अब समझ में आया क्यों आप लोगों को मैं चैंपियन बोल रहा था, बिकॉज यू वर अ चैंपियन इवन बिफोर योर डेट ऑफ बर्थ. आपका जन्म हुआ ना, उससे पहले ही आप चैंपियन हैं. तो हमें ये याद रखना होगा, याद करने के लिए शायद यहां पर हम लोगों ने जानबूझ के सिर्फ 1000 लोगों का एंट्री रखा है, ताकि वो हमें फिर से याद आए कि वी आर द चैंपियन. सो फर्स्ट ऑफ ऑल कंग्रेचुलेशंस टू ईच वन ऑफ यू. सो व्हाट आई एम टेलिंग यू इज डिजिटल दुनिया के अंदर द फॉलो अप इज मच बेटर देन द फिजिकल वर्ल्ड. सो बिलीव इन द प्रिंसिपल्स ऑफ द डिजिटल वर्ल्ड. इट इज लो कॉस्ट और कॉस्ट इफेक्टिव, एंड सेकेंड थिंग इट इज वेरी कन्वीनियंट एंड कंफर्टेबल. इट इज टाइम सेविंग, इट इज सेविंग लॉट ऑफ योर टाइम, लॉट ऑफ योर मनी, लॉट ऑफ योर ट्रैवल, लॉट ऑफ योर एफर्ट. सो क्या हो सकता है, 15 घंटों के सफर में जो आप एक प्रोग्राम में जाते थे, अब 15 घंटों में आप शायद 15 अलग अलग प्रोग्राम में रह सकते हैं. राइट. कल का एग्जांपल मैं आपको देता हूं. कल मेरा 7 बजे का KYP चल रहा था, 7 o'clock मेरा KYP चल रहा था, और 6:45 टू 6:50 मिस्टर अर्जुन्स VOP was happening, उनके टीम में एक प्रोग्राम हो रहा था, उसमें मैं गया था कीनोट के लिए जस्ट फॉर 5 मिनट्स, 6:45 टू 6:50, एंड 6:50 टू 6:59 आई वॉज इन अनदर प्रोग्राम बाय मिस्टर वेणु नायक, उनका जो कीनोट है वो मैं किया था. उसके बाद ठीक 7 o'clock मैं आके पहुंच गया 500 लोगों का कर्नाटका प्रोग्राम, जिसके अंदर कन्नड़ में मुझे KYP प्रोग्राम करना था. अब देखिए, अगर ये रियल वर्ल्ड में करना होता तो मुझे बहुत बड़ा सर्कस करना था. राइट. सो दीज आर द फ्यू प्रिंसिपल्स. इसीलिए अपने माइंड में सबसे पहले ये डाल लीजिए कि डिजिटल वर्ल्ड इज इजी वर्ल्ड. प्लीज टाइप इट इन दी chat box, because this has to be your belief. Digital business is much, much easier. Please type it as digital business is much, much easier in your chat box. Okay. So what I was telling you is the communication in the digital world, digital duniya ke andar jo damages, jo errors, jo miscommunications, mistakes, और ये सब कुछ जो हो रहा था वो सब कुछ अब बंद हो चुका है. सो आई विल टेल यू रियल डायमंड्स, जो 1 करोड़ फिजिकल दुनिया में जिन लोगों ने कमाया, उसके 50% टाइम, आई एम टेलिंग यू उसके 50%, अगर रियल वर्ल्ड में, फॉर एग्जांपल आई टुक से अबाउट 2.5-3 years फॉर कंप्लीटिंग माई डायमंड रैंक. यस आई थिंक प्रवीण जी, राइट, आई एम 2016 So मुझे मेरा जो फर्स्ट 1 करोड़ जो है उसको कमाने के लिए शायद 3 साल 3.5 साल लगा. बट द पीपल हु आर कमिंग टूडे, आज जो लोग आ रहे हैं डिजिटल में, जैसे मिलेनियल्स, हम लोग वी कॉल द मिलेनियल्स, राइट. सो द डिजिटली बॉर्न नेटवर्क मार्केटिंग लीडर्स जो हमारे साथ हैं, इन लोगों को डायमंड बनने में, करोड़पति बनने में, आई डोंट थिंक इट इज गोइंग टू टेक द टाइम ऑफ 3 years, 3.5 years, बिल्कुल नहीं. व्हाट आई स्ट्रांगली बिलीव इज यू कैन डू दिस इन 50% ऑफ द टाइम. आप जो पहले होता था उसमें आधा समय लेकर अपना डायमंड शिप कंप्लीट कर सकते हैं. एंड लेट मी गिव वन एग्जाम्पल, हमारे बीच में एक एमरल्ड है जो अभी अभी जो डिजिटल माध्यम से, एक्चुअली उनका जो सीलिंग हुआ लास्ट वीक हमारे टीम के अंदर, हम सब लोगों को इट वाज अ शॉक
इंक्लूडिंग मी आई वॉज आई डिडंट बिलीव इट बिकॉज उस आदमी का इनकम डिजिटल दुनिया से पहले इन द मंथ ऑफ फेब्रुवरी एंड जैन इट वॉज वेरी वेरी लो आई थिंक 40,000 या समटाइम 50,000 रेयरली अबाउट 60-70,000 ये होता था वीकली लास्ट वीक दैट पर्सन हैज अचीव्ड सीलिंग शरवण कैन यू जस्ट कम ऑन द स्पॉटलाइट यस यहाँ पर दिखाना चाहता हूँ एंड लेट मी टेल यू द एक्सपीरियंस लीडर्स इनकी जो सीलिंग हुई उस सीलिंग के अंदर वॉट एवर वॉल्यूम हैज कम सिर्फ एक पीसीएम है सिर्फ एक प्रेसिडेंशियल क्लब मेंबरशिप है शायद दैट्स व्हाट आई वाज टोल्ड बाय हिज अपलाइंट सो दिस इज व्हाट इज हैपनिंग शरवण प्लीज टेल अस आपका इनकम जनवरी में कितना हुआ करता था व्हाट वाज योर जनवरी वीकली इनकम सर जनवरी में एक्चुअली 45-50,000 रुपीज इनकम था ओके ओके और अप्रैल में जब लॉकडाउन हुआ मार्च में ओके सब लोगों का इनकम गिर चुका था आई थिंक यूर इनकम आल्सो हैज गॉन टू वेरी लो लेवल व्हाट वाज द मिनिमम मिनिमम 2018 टू 20,000 था सर एक्चुअली अप्रैल में अच्छा अप्रैल में जब लॉकडाउन हुआ इट वाज द मिनिमम यस यस सर 18,000 सिर्फ ढाई महीने का जो एफर्ट है आपका लास्ट वीक का इनकम कितना है सर वो एक्चुअली अप्रैल ऑनवर्ड्स एक्चुअली ग्रेजुअली ज्यादा होता था सो लास्ट वीक इनकम एक्चुअली हिसाब से देखा तो 2,85,000 आने का था सीलिंग रखा है इसलिए एक्चुअली 2,50,000 रुपीज मिला सर 2,50,000 आपको मिला तो yes, अभी yes. अभी बहुत सारे लोग हमारे बीच में हैं जब मैं एग्जांपल देता हूं कि 25,000 2.5 लाख 40,000 2.5 लाख वो किसी को बिलीव नहीं आता है तो आपका वॉशआउट हुआ है लास्ट वीक यस यस सर सो एवरीबॉडी प्लीज क्लैप फॉर मिस्टर शरवण डिजिटली ही इज एमरल्ड में रह के भी इन्होंने सीलिंग रैंक अचीव किया लास्ट वीक सो दैट वाज द ब्यूटी ऑफ दिस बिजनेस एंड आई थिंक अलोंग विद दैट सीलिंग इनका इतना बड़ा लॉन्ग जंप मारा इन्होंने कि वो जाकर सफायर में गिरे एंड नाउ ही इज अ ब्रांड न्यू सफायर सो वंडरफुल शरवण सो शरवण आपको क्या लगता है डिजिटल में आप ज्यादा काम कर रहे हैं या फिजिकली ज्यादा काम करते थे सर एक्चुअली टेल मी सच बताना मुझे प्लीज टेल मी द ट्रुथ शरवण प्लीज टेल मी द ट्रुथ मुझे सच बोलना है कि आपका रियल एफर्ट इससे पहले होता था फिजिकल वर्ल्ड में या डिजिटल में हो रहा है रियल एफर्ट सर एक्चुअली मेरे को डिजिटल वर्ल्ड में बहुत सारा काम हो रहा है सर एक्चुअली मेरा रियल एफर्ट ज्यादा डिजिटल वर्ल्ड में हो रहा है सर नहीं सर अभी तो फिर से मेरे सवाल को आप सुना नहीं अभी ठीक से सुना नहीं सुना नहीं आप ठीक से आप फिर से आपको बोल रहा हूँ शरवण आपका जी अभी आउटपुट जो आया है वो अलग है वो डिजिटल है लेकिन पर्सनली बहुत मेहनत आप अभी कर रहे हैं या पहले मेहनत एक्चुअली नहीं सर मेहनत तो ज्यादा फिजिकली कर रहा था ज्यादा ट्रैवलिंग कर रहा था एक्चुअली ज्यादा जगह पे हम लोग जाता था ओके ओके अभी क्या है हम लोग अभी ज्यादा एक्चुअली बात कर रहे हैं मीन्स अब ज्यादा एफर्ट फिजिकली किया तो ऐसा डिजिटल ऑफलाइन में था ऑफलाइन में जो कुछ हम लोग काम कर रहा था वो ज्यादा मेहनत कर रहा था सक्सेस कम मिल रहा था इनकम भी कम मिलता था ओके अभी क्या है टाइम तो ज्यादा है ज्यादा आदमी का पास हम लोग बात कर सकता है ओके सो अभी क्या है इनका एज यूजुअल काम भी ज्यादा हो रहा है मतलब आप अभी मेहनत कम कर रहे हैं आपका रिजल्ट ज्यादा मिल रहा है करेक्ट यस एग्जैक्टली सर एग्जैक्टली सर तो एक्चुअली पहले एफर्ट ज्यादा डालते थे लेकिन रिजल्ट कम मिल रहा था रिजल्ट कम मिल रहा था ठीक है सो डिजिटल का आपके अंदर बिलीफ आ गया सर 100% सर ओके हमारे जितने भी वीक्षक हैं यहाँ पर उन लोगों को क्या बोलना चाहते हैं आप सर सब लोग मैं बोलना चाहता हूँ एक्चुअली डिजिटल वर्ल्ड होने का आने के बाद एक्चुअली हम लोग सब लोग ज्यादा टाइम मिल रहा है और टाइम को मैक्सिमम एक्चुअली टीम पीपल को हम लोग सपोर्ट कर सकते हैं पहले प्रेम सर बता रहा था सर एक अर्जुन सर का प्रोग्राम एक्चुअली हैदराबाद में रहता है और एक वेणु जी का आई थिंक दूसरा जगह पर रहता है बैंगलोर में प्रेम सर का खड़ा ट्रेनिंग था So, इस तीनों प्रोग्राम अटेंड करने के लिए 3-4 दिन लगता था शायद मगर तीनों प्रोग्राम अटेंड करने के लिए एक्चुअली विद इन 15-20 मिनट्स में प्लान कर किया है ऐसा ही हम लोग भी जो कुछ आदमी लोग इस प्रोग्राम देख रहा है हम लोग भी ज्यादा मौका है सो कहीं कहीं हमारा टीम लोग है टीम है सब लोग का साथ प्लान कर प्रॉपर शेड्यूल कर काम किया तो सो ये इस बिजनेस में इजी से बड़ा लेवल में जा सकता है बड़ा इनकम भी ले सकता है सो अभी तो मेरे को क्या है सेफली रखा एक्चुअली मेरा लास्ट वीक
इधर बैंगलोर में लॉकडाउन था, इस समय पे एक्चुअली मेरा हाईएस्ट इनकम था बिकॉज ऑफ डिजिटल वर्ल्ड। ओके श्रवण जी, फॉलो अप के लिए आप मतलब आपका जो स्ट्रेटेजी जो है अभी जो आप कर रहे हैं, आप क्या कर रहे हैं फॉलो अप के लिए? सर फॉलो अप में हम लोग एक्चुअली जूम ऐप में ट्राइपार्टी कॉल कर रहे हैं, तो जूम ऐप में एक्चुअली डिस्ट्रीब्यूटर गेस्ट और उनका अपलाइन और मैं ऐसा रहा, तो कहीं कहीं मेरा आवश्यकता आता है वो एक्चुअली मैं फिक्स करके फॉलो अप करता है। सो ऐसा ही हमारे टीम पे ज्यादा पीपल एक्चुअली फॉलो अप कर रहे हैं सर, ट्राइपार्टी कॉल करके बोलते हैं ना वो मैक्सिमम कर रहे हैं सर हम लोग। अच्छा, तो आप लोग ये ट्राइपार्टी कॉल ज्यादा कर रहे हैं? यस यस। वो वन टू वन लेवल पे होता है या कैसे होता है? सर वन टू वन लेवल पे होता है सर, एक्चुअली डिस्ट्रीब्यूटर फॉलोअप के लिए वन टू वन लेवल पे होता है। ओके, इसको एक्चुअली वन टू वन लेवल पे करने के लिए हम लोग ज्यादा डिस्ट्रीब्यूटर का डिस्कशन कर रहे हैं, फॉलोअप एक्चुअली प्रेजेंटेशन तो एवरी वीक तीन चार वीओपी मिल रहा है, पूरा का पूरा एक्चुअली फॉलोअप करने के लिए सब लोग एक्चुअली लिस्ट बनाने के उसके साथ साथ डिस्कशन समय पर इसी मैटर हम लोग बोलता है। सो फॉलोअप एक्चुअली जरूर है, कौन आता है कौन आएगा नहीं मालूम नहीं पड़ता एक्चुअली वीओपी में, डिजिटल वीओपी में, इसलिए एक्चुअली फॉलोअप एक्चुअली वेरी वेरी इंपॉर्टेंट है। okay. हर आदमी का लिस्ट आपके पास रखने का है, सब लोग का भी फॉलोअप होने का ही करके हम लोग बता दें सर। सो डिस्कशन में ज्यादा ये इंपॉर्टेंट देता है फॉलोअप के लिए, इसके वजह एक्चुअली सब लोग भी फॉलोअप मैक्सिमम फॉलोअप हो रहा है सर। वेरी गुड, वेरी गुड। कुछ फिजिकली नहीं होता था, अभी ज्यादा फॉलोअप हो रहा है। वेरी गुड, वेरी गुड। सो थैंक यू श्रवण फॉर द इनपुट। दोस्तों ये है मिस्टर श्रवण जिन्होंने डिजिटल वर्ल्ड को यूज किया और इनका इनकम इतना ज्यादा हो गया कि इनको खुद शायद यकीन नहीं हो रहा है। एक्चुअली श्रवण का सेलिंग इतना जल्दी होगा शायद उनको भी पता नहीं था। श्रवण हमें राइट? यस सर, यस सर। इस हफ्ते में भी होएगा सर, इस हफ्ते में भी होगा। सी द कॉन्फिडेंस, ये एक वीक का एक दिन का सुल्तान नहीं है। इस हफ्ते भी होएगा सर, इस वीक में भी इनका सीलिंग होगा, ये इनका कॉन्फिडेंस है। थैंक यू, ऑल द बेस्ट श्रवण, और हम लोग नेक्स्ट वेबेथॉन में आपका सीलिंग का खबर फिर से सुनना चाहते हैं आपसे। थैंक यू सो मच सर, थैंक यू सो मच सर, थैंक यू, थैंक यू। सो दोस्तों नाउ लेट अस गो इनटू दिस टूल। प्रवीण जी, आर यू एबल टू सी द व्हाइट बोर्ड? यस सर, यस सर, इट्स देयर। ओके सो गुड, लेट्स यूज दिस व्हाइट बोर्ड यहाँ पर। अगर आप लोग व्हाइट बोर्ड देख पा रहे हैं तो एक बार मुझे थम्स अप दीजिए। सो लेट्स गो इनटू द अंडरस्टैंडिंग ऑफ द प्रोसेस ऑफ डूइंग अ फॉलो अप। सो दिस इज हाउ यू हैव टू डिजाइन, अपने आप को कैसे तैयार रखना होगा। एंड हाउ मेनी ऑफ यू आर हैविंग अ लैपटॉप, प्लीज एवरीबडी गिव मी अ थम्स अप। अगर आपके पास लैपटॉप है तो एक थम्स अप दीजिए मुझे। यू पीपल हैव द लैपटॉप, वंडरफुल वंडरफुल वंडरफुल। Right. So now, let me take you through this process of explaining you how you can do the follow-up. So this is called the VOP. VOP, जहां पर आप अपने guests, prospects को बिठाते हैं. Prospects and, okay. VOP के अंदर जो prospects बैठते हैं, so that is the first step. And after that, जब आप follow-up के लिए निकलते हैं, you have to have a tri-party call. Okay. So this is called as a tri-party call. And what are the things to be spoken? क्या क्या वहां पर हमें बात करना चाहिए? Tri-party call किस किस का होगा? Introducer. Without the introducer, there is no use of doing the tri-party call. Okay? So it is coming with upline plus introducer plus the prospect. So this is how the tri-party call can happen. और ये कभी कभी हो सकता है individual or you can do it in group. आप इसको group में भी कर सकते हैं. So introducer के साथ जब आप ये करेंगे, so this is called as a tri-party call, जो you can do it better on a Zoom platform. अगर Zoom पर हो सकता है तो it is very good because you will be able to give lot of information through this. Jaise for example, maine aapko bataya tha, when you're doing a follow-up on a Zoom call, automatically you will be able to show lot of things. Aap unke saath bahut sari cheezein aap share kar sakte hain. Jaise for example, aap virtual office open karke unko directly dikha sakte hain how to monitor your business. Aap kabhi-kabhi
उनको वेबसाइट पर लेकर जाके हमारे कंपनी के जो प्रोडक्ट्स है वो दिखा सकते हैं, वीडियोस आप शेयर कर सकते हैं. सो द डिजिटल वर्ल्ड हैज एक्चुअली लिवरेज्ड द फॉलो अप प्रोसेस आल्सो. फॉलो करने का क्रिएटिव तरीके यहां पर बहुत सारे अलग अलग टाइप्स ऑफ मेथड्स व्हाट यू कैन यूज द डिजिटल टूल्स, राइट? सो डिजिटल फॉलो अप में यहां पर क्या होता है, लेट मी गिव इट टू यू, DIGITA, डिजिटल फॉलो अप. यस, GITAL, डिजिटल फॉलो अप. ट्राइपार्टी कॉल. यस, सो यहां पर मैं आपको बताना चाहता हूं, दिस इज अ प्रोसेस वेयर यू कैन शो लॉट ऑफ थिंग्स एंड आफ्टर दैट यू कैन एक्सेप्ट एक्सपेक्ट हर सेल्स क्लोजिंग. सो SALES, sales closings. So closings ke bare mein we are going to talk in the next week, but today we are more focusing upon the tools what you can use for digital follow-up and the process and kya hame baat karna chahiye, kaise hame baat karna chahiye. So the digital follow-up mein tri-party call jo hai wo, if you can do it soon after the presentation, jab bhi kisi guest ko aap zoom VOP mein aap invite karte hain, zoom. This is giving me, yes. Zoom VOP, when you are attending with prospect, that prospect, one second. I think 1,000 people are there. So there is a lot of messages coming with your prospect. Yes, Zoom VOP with your prospect. Okay, so digital follow-up, you have to be ready with the tri-party call. Just can there, for example, if I have invited a guest, उस गेस्ट को इनवाइट करने का वक्त मुझे बोलना चाहिए, सी 10 o'clock इज आवर प्रोग्राम, 10 o'clock आपको वीओपी में आना पड़ेगा, वो 10:45 11 o'clock खत्म होता है, उसके बाद इमीडिएटली वी कैन हैव अ इंटरैक्टिव सेशन. तो उसका भी समय आप पहले से ले लेंगे. सो 1 hour प्रेजेंटेशन एंड 15 minutes फॉर फॉलो अप. अगर ये together, if you can make this as one part, उनको बताने की जरूरत नहीं है कि 9:30 से 10:30 प्रेम सर का VOP है, उसके बाद हम कभी और मिलते हैं, ऐसे बोलने की जरूरत नहीं है. आप ऐसे बोलना चाहिए, 9:30 to 10:30 हमारा VOP होता है, प्रेजेंटेशन 1,000 लोग या 500 लोग या 300 या 200, whatever it is, और उसके बाद देर विल बी ए ब्रेकआउट रूम. आप ऐसे बोल सकते हैं, देर विल बी ए ब्रेकआउट रूम और देर विल बी ए ट्राईपार्टी कॉल where we can discuss with our upline. ऐसे आप उसी टाइम से फॉलोअप के लिए भी अगर आप टाइम फिक्स कर सकते हैं तो यू कैन सेव लॉट ऑफ टाइम एंड लॉट ऑफ फॉलोअप कैन हैपन इमीडिएटली. सो द फॉलोअप शुड हैपन सून आफ्टर द प्रेजेंटेशन इन अ ट्राईपार्टी कॉल एंड विद अस. You know, whatever the tri-party calls are there, us tri-party call ke andar, what are the things you can do? First thing, jaise maine kaha, when you are sharing the screen with them, unke saamne bahut sare facts aap lekar aa sakte hain. You can bring so many facts. Jaise for example, job losses ka jo maine aapko bataya tha pandemic ke bare mein, jo presentation hum log start kar sakte hain. You can go on Google live and वहां पर आप टाइप कर सकते हैं जॉब लॉसेस ड्यूरिंग COVID-19. तो बहुत सारे वेबसाइट्स आएंगे. सो दैट इज टू कन्विंस द पॉइंट दैट दैट इज द व्हाट यू कॉल द नीड ऑफ द आवर इज व्हाट यू कॉल इम्यूनिटी एंड प्रिवेंटिव हेल्थ केयर एंड जॉब लॉसेस. ये जो पॉइंट है उसको आप समझा सकते हैं. फॉर एग्जाम्पल, July 7th टाइम्स ऑफ इंडिया हैज रिलीज्ड एक आर्टिकल, उन्होंने रिलीज किया जिसके अंदर उन्होंने बताया June 2020 में इंडियंस सबसे हाईएस्ट सर्च किया हुआ सब्जेक्ट या टाइटल इज अबाउट इम्यूनिटी बूस्टिंग प्रोडक्ट्स. इन द मंथ ऑफ June 2020 हाईएस्ट सर्च बाय द इंडियंस ऑनलाइन इज यू नो इम्यूनिटी बूस्टिंग प्रोडक्ट्स और इम्यून बूस्टर्स. सो ये जो हम लोग प्रेजेंटेशन में बोलते हैं
वो साबित करने के लिए इट इज अ वेरी वेरी नाइस टूल. एंड फॉलोअप का जो प्रोसेस होता है उसका एक पीपीटी है जो बहुत ही पुरानी पीपीटी है, वो मैं आपको यहां पर पेश करना चाहता हूं. आई थिंक इट्स अ वेरी ओल्ड पीपीटी बट इट्स वेरी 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 रेलेवेंट. ओके, सो व्हाट इज दैट वी हैव टू डू इन अ फॉलो थ्रू, राइट? लेट्स गो इन टू द फ्यू पॉइंट. आई थिंक आप लोगों को याद होगा, सी डिजिटली या फिजिकली the tools are changing, the tools are changing, the medium, the platform of follow-up is changing from physical to digital, but the psychology of people is always same. ye aapko yaad rakhna hoga, the psychology of the people is always same. so aap logon ko ye principle jo hai isko digitally bhi apply karne se bahut badhiya result definitely mil sakta hai. so let us go into that first thing. See, within 24 or 48 hours, we have to do the follow-up. यहां पर ये बताया जा रहा है, this was in the physical world. Okay, but in the digital world, you can do the follow-up soon after the presentation. You can do the app soon after the presentation. Tri-party call के अंदर you can do it. So, strike while the iron is hot. Strike while the iron is hot. So, within 24 or 48 hours. ये क्यों बताया जा रहा है? बिकॉज 24 आवर्स या 48 आवर्स तक जो इंफॉर्मेशन हम लोगों ने दिया जूम वीओपी के अंदर, दैट इंफॉर्मेशन विल बी लाइव, उनके माइंड में वो लाइव, एंड इट विल बी अलर्ट, यू नो, इट विल बी इन द करंट मेमोरी. फॉर एग्जांपल, कल मॉर्निंग मैंने जो ब्रेकफास्ट किया, शायद वो ट्राई करने से मुझे याद आएगा. परसों का ब्रेकफास्ट के लिए मुझे और भी थोड़ा प्रयास करना पड़ेगा. और दो तीन दिन पहले जो शर्ट मैंने पहना था उसके लिए भी मुझे बहुत सोचना पड़ेगा, राइट? सो इट इज वेरी डिफिकल्ट बिकॉज करेंट मेमोरी, हमारा माइंड जो है, वाई वी नीड टू स्लीप एवरी डे, रोज हमें क्यों नींद लेना पड़ेगा, चैन से नींद लेना पड़ेगा, गुड एडिक्वेट रेस्ट इज नीडेड, क्योंकि वन इज द बॉडी विल हील इटसेल्फ. जब हम व्हेन वी गो एंड स्लीप एट नाइट, बॉडी के जो अलग अलग डैमेजेस है वो सब कुछ रिपेयर होता है, बॉडी के हर एक ऑर्गन रिजुविनेट होता है, एंड वॉट एवर डैमेजेस आर देयर इन द डिफरेंट डिफरेंट पार्ट्स ऑफ द बॉडी, इट विल गेट हीलिंग, इट विल गेट हीलिंग. दैट इज द फिजिकल पार्ट. मेंटली क्या होता है? मेंटली क्या होता है? अवर करंट मेमोरी, जो भी नॉलेज आपने पाया, जो भी एक्सपीरियंस आपका हुआ, कल का जो फुल डे का जो भी है, वो सब कुछ करंट मेमोरी से वो जो प्रीवियस डे का जो मेमोरी है उसके अंदर, मतलब उसको कहते हैं हम लोग प्रिमिटिव मेमोरी या प्रीवियस मेमोरी. सो प्रेजेंट मेमोरी करंट मेमोरी से ओवरलैप हो जाता है. फॉर एग्जांपल, आज जो भी हो रहा है, दिस विल बी योर करंट मेमोरी, वो ऊपर रहता है, दैट विल बी इन द टॉप. जो कल हुआ था वो नीचे चला जाता है. एंड एज टाइम गोस, 24 आवर्स होते होते होते, जो वीवा के बारे में आपने इंफॉर्मेशन दिया उसके ऊपर और भी बहुत बहुत सारी चीजें होंगे और आपका इंफॉर्मेशन नीचे चला जाएगा. द पर्सन विल फॉरगेट इट, मेंटली इट विल गो इन द प्रिमिटिव मेमोरी, राइट? सो इसीलिए जब वो करंट मेमोरी में रहता है, उसी टाइम पे वी हैव टू अप्रोच द पर्सन एंड डू द फॉलोअप. सो अभी डिजिटली विद इन 15 मिनट्स वी कैन डू, बिकॉज 24 और 48 आवर्स वॉज इन द फिजिकल वर्ल्ड, क्योंकि हमें उठना था, तैयार होना था, गाड़ी लेना था, गाड़ी के अंदर पेट्रोल डालना है और फिर हमारा अपलाइन के पास जाना है, अपलाइन को गाड़ी में बिठाना है, या अपलाइन के गाड़ी में हम बैठेंगे तो दोनों मिलकर गाड़ी चला के जाएंगे 30 किलोमीटर, 15 किलोमीटर, 40 किलोमीटर, कभी कभी 100 किलोमीटर. मुझे याद है मैं एक आदमी का फॉलोअप करने के लिए बैंगलोर से डायरेक्टली अमृतसर गया था. मुझे याद है 2013 की बात है, 2013 की बात है, प्रवीण जी को भी याद है, उनको भी साथ में खींच के लेके गया था. तो एक इंसान का फॉलोअप करने के लिए गुरदासपुर, फ्रॉम बैंगलोर आई फ्लू ऑल द वे टू अमृतसर, एंड फ्रॉम अमृतसर बाय रोड आई थिंक वी वेंट बाय टैक्सी. प्रवीण जी आपको याद होगा. तो एक फॉलोअप करने के लिए आई ट्रेवल टू गुरदासपुर, दैट इज इन पंजाब, राइट? सो इस प्रकार से हम लोग इतना ट्रेवल करते थे बिकॉज that was needed. But now, अभी ये physical world से अलग है. Digital दुनिया में you can travel very fastly because there is no travel. The time is very, very, you know, well utilized. So, strike while the iron is hot. Iron is hot, यानी जब ये लोहा, उसका जो लोहे का जो shape है,
अगर उसको बदलना चाहिए, वो चेंज करना चाहिए, तो हमें सबसे पहले उसको गर्म करना पड़ता है, उसको हीट अप करना पड़ता है, सबसे ज्यादा हीट देना पड़ता है, फायर में रखना पड़ता है। जब वो लाल रंग का हो जाता है तब हथौड़ी से उसके ऊपर मारते हैं ताकि उसका शेप जो है वो बदल सकता है। सो स्ट्राइक व्हाइल द आयरन इज हॉट, इसका मतलब जब इंसान की जो मेमोरी में इंडस विवा बहुत ही एक्टिव मेमोरी में है, उस वक्त इट इज द राइट टाइम टू टॉक अबाउट दैट फॉलो अप, right? To do the follow-up, right? That's the first thing. Second thing, show confidence. Do not argue. Do not be arrogant. Hame kabhi bhi, remember this statement. Please, Praveen ji, can you type it in the chat box if you can? I will tell the statement. The statement is, win the argument, lose the sale. Win the argument, lose the sale. Lose the argument, win the sale, right? Yes, हमारा focus argument में जीतने का होना नहीं चाहिए, बल्कि हमारा focus होना चाहिए हमें उस आदमी को जीतना है, right? So Praveen ji, you typed it. Yeah. Okay. So can you read it out once for everybody, for all our participants? Yeah. Win the argument, lose the sale. Win the argument. Praveen ji, lose the argument, win the sale. जब भी हम follow up के लिए जाते हैं, if you win the argument, you lose the sale. You lose the argument, you win the sale. Thank you, Naveen. Naveen Montrio, I think. So, Naveen. No, double Naveen. It's in, from Kurnool probably or Telangana. Every presentation by you is unique. Okay, thank you. Okay, thank you, sir. Win the argument, lose the sale. Lose the argument, win the sale. Okay, thank you, Sagarika. Thank you very much. Right. So, let's close this chat box. Kaise isko band kiya jaye? I am unable to do it. Yes. Yeah. The chat box is on my right. Let me keep it on my right. Okay. So, always remember, ek cheez hamesha, hamesha yaad rakhiye, customer is king. Ye point hamesha yaad rakhna hoga. Customer is king. Aapka koi hak nahi hai customer ko insult karne ka. You should never ever insult your customer. Never ever show arrogance. Aapko kabhi bhi, you should never show arrogance to your customer. Customer ka matlab, when I say in business, your prospect. Customer is always right. Remember this. Customer is always right. Agar customer wrong bhi hai, to bhi aapko samajhna hoga. Customer is always right. So never ever get into argument. Hamara maksad sabse important kya hai wahan par? Hamara is process ke andar, hamara lakshya kya hai? Wahan par pahunchna hamara focus hona chahiye. Never get disturbed. Never get disturbed. For example, aap log cricket jante hain. In cricket, there is something called as, what is it called as, Praveen ji, when they try to tease you in cricket, you know, when the players... Bullying, huh? Not bullying. There is a word. It's called as... I'm not getting that word. What is the word? Anybody remembers? Co-hosts? Sledging. What is it? What's the word? Sledging. Sledging, yeah. Sledging. What is the meaning of sledging? Sledging ka meaning kya hota hai? Anybody, please type the meaning of sledging. I think when the cricket is happening, the opponents will try to put maximum pressure upon you. Yeah. Right? So, kisi ko khichne utha ke liya. Achha, khich ke utha ke liya. Achha. The activity of traveling, sliding downhill is called sledging, of course. Trying to put the confidence. Yes. So the sledging will always happen in a cricket, but Mahendra Singh Dhoni is, you know, one player who is known for his captaincy because he is known as Captain Cool. Unka dimag hamesha cool rehta hai. So we, jab bhi hum digitally follow up karne jate hain, apne khud ke guest ya apne team member ka guest jo hota hai, we should first of all keep our mind. Please type these three words, Praveen ji. Cool, yeah. Calm, composed.
कूल काम कंपोज्ड, cool, calm, composed, right? So try, somebody is telling, trying to kapicheste, trying to insult the player. Okay, somebody is typing in Kannada, acha, right? So jabbi, whenever you are talking to your guest, the guest is always right, the customer is always right. So yahan par aapko ek cheez main aapko, I want to give you one tip: never ever worry or get disturbed because of the behavior of your prospect. आपका जो प्रोस्पेक्ट है उनके अलग अलग मतलब किस्म के बिहेवियर होंगे. दे मे स्टार्ट स्पीकिंग समथिंग, वो लोग बहुत ही एरोगेंटली बिहेव कर सकते हैं. दे मे टेल ऑल काइंड ऑफ अब्यूजिव लैंग्वेज, आपको बहुत गंदी गंदी बातें सुनाएंगे, कभी कभी गाली भी सुनना पड़ता है. मेनी थिंग्स विल हैपन. द फर्स्ट नंबर वन रूल व्हेन यू गो फॉर अ सेल्स क्लोजिंग इज नेवर टेक इट पर्सनली. Very, very important. Please type that word also, Praveenji. Never take it personally. Jo bhi vahaan par kaha jayega, jo bhi vahaan par discuss kiya jayega, ye bilkul business ko leke discuss kiya ja raha hai. Products ko leke ya opportunity ko leke, industry ko leke discuss kiya ja raha hai. Never ever take it personally. तो आपको एकदम कूल काम और कंपोज रहने के लिए नेवर एवर टेक द ऑब्जेक्शंस और व्हाट एवर इज टोल्ड पर्सनली. नेवर टेक इट पर्सनली, राइट? सो जब आप पर्सनली नहीं लेंगे, ऑटोमेटिकली ये एक गेम हो जाएगा. कितने लोग एंग्री बर्ड गेम जानते हैं, एक बार मुझे बताइए. हाउ मेनी ऑफ यू नो एंग्री बर्ड, राइट? सो इफ यू नो द वर्ड एंग्री बर्ड, प्लीज टाइप इट यस, एंग्री बर्ड. So angry bird, जब हम खेलते हैं, we are using that, you know, iPad or mobile, and हम लोग खेलते हैं angry bird. और angry bird का सबसे बड़ा बढ़िया, where is iPad? Okay. So angry bird के अंदर सबसे बढ़िया चीज मुझे लगा कि वो bird जो होता है उसको हम लोग ऐसे pull करते हैं, it will go and hit. वो जाके कहीं पर ब्रिक या कुछ जो होता है enemies, उसको जो वो जाके मारता है. तो angry bird जब खेलते हैं, बर्ड्स एंग्री होता है, प्लेयर नहीं. एंग्री बर्ड जब हम खेलते हैं, बर्ड्स एंग्री होता है, प्लेयर नहीं. हम लोग उसका आनंद लेते हैं. एंग्री बर्ड व्हेन वी प्ले, वी आर नॉट एंग्री. सो प्लीज रिमेंबर दिस गेम, डू नॉट बी एंग्री व्हेन यू प्ले द एंग्री बर्ड. सो उसी तरह नेवर एवर टेक इट पर्सनली, राइट? वहां पर जो भी हो सकता है, मुझे पता है, आई नो मेनी मेनी पीपल, दे क्विट द बिजनेस. बहुत सारे लोग बिजनेस क्विट भी कर देते हैं क्योंकि उनको जो कस्टमर जो बोलते हैं वो सब सुनने का वो मैच्योरिटी नहीं रहता, क्योंकि वो सब कुछ पर्सनली लेते हैं. वो बोलते हैं कि आपका प्रोडक्ट बकवास है, तो कुछ लोगों को डायरेक्टली चोट दिल पे लगता है, डायरेक्ट यहां पर लगता है, राइट? कुछ लोग बोलते हैं कि ये इंडस्ट्री इट इज नॉट एट ऑल गुड, इसके अंदर सब लोग पैसा नहीं कमाते हैं, आप लोगों को लूट रहे हैं, ये वो सब कुछ जब बोलते हैं, सो सब लोग दिल पे लेते हैं. तो प्लीज आपको आज से कुछ भी पर्सनली नहीं लेना है. कृपया आप इमोशनल मत बनिए. डोंट बी इमोशनल व्हेन यू गो फॉर फॉलो अप, प्लीज बी प्रोफेशनल. Okay, don't be emotional. Praveen, you can type that also in the chat box. Don't be emotional, be professional. Dil pe kabhi mat lena, always take it as a professional challenge. Okay, so jab, this is a very nice example. Jaise for example, yahan par ek movie ka ek scene hai jo main aapko dikhana chahunga. All of you can see this. I'll just open it. Praveen ji, please type that what I told you. What was that point? Don't be emotional, be professional. Okay, right? Because I believe that where are the participants? I want to take one person here. I think let me take our Anand Kulal is there. Yeah, let me. Yes, sir. Anand ji, good morning. I want to make you co-host. Please come on the screen. Anand Kulal ji is having excellent income. आज कर्नाटका में आनंद जी इज द टॉप 10, टॉप 20 के अंदर ही इज इन नंबर वन पोजीशन. आनंद जी, गुड मॉर्निंग, आर यू देयर? गुड मॉर्निंग सर, गुड मॉर्निंग. यस यस. सो आनंद जी,
फॉलो जब आप करते हैं सो इमोशनली नहीं होना चाहिए, प्रैक्टिकल होना चाहिए. इसके लिए आपका एक एग्जांपल मैं चाहता हूं आप हमारे साथ शेयर करें, ये कैसे किया जाए. व्हाट इज दैट यू डू. आप अभी बहुत ही सक्सेसफुल्ली अभी फॉलो अप कर रहे हैं डिजिटल में. डिजिटल में आपका क्लोजिंग ज्यादा हो रहा है, तो आप लोगों का इमोशन जब आता है, कोई रिजेक्शन आता है, ऑब्जेक्शन आता है, या ऑब्जेक्शन से ज्यादा जब कोई आपको कुछ नेगेटिव बोलता है, तो उस टाइम पे आप कैसे हैंडल करते हैं, हाउ डू यू हैंडल इट, आप हमें बताइए. नो, इट इज अ वेरी सिंपल सर टुडे. व्हाई? बिकॉज़ वी आर डूइंग ऑल बिजनेस इन सिटिंग एट आवर होम. इट इज अ होम बेस्ड बिजनेस. ओके. Self-employment, home-based businesses are there in market. For example, bare-bare energy, agarbatti madudu, soap madudu, phenyl madudu, all irutte. But compared to all other business, our business is very standard. Today, what we are doing, only one simple subject, sir. Sitting at your home, plan for to monthly 20,000, 50,000 or 1 lakh rupees income. Why? Because many people are there in market. They are earning monthly 50,000 or 20,000. But for 50,000 or 20,000, they are struggling so much. They are come out from home, go to the outside. They are traveling. So many people are traveling to outside, giving the time to more time to outside also. But many people, today's market situation is for 20,000, for 50,000, there are many struggling. But we are offering very simple, sitting at your home. You may possible to earn monthly 20,000, 50,000 or 1 lakh, whatever it may be. It is a very good funder today. I think it is already you said what earlier meeting you used the one word. Today's trend is the home-based business. It's exactly your word. Okay. So this way we are convincing the people, sir. Okay. When people are talking anything negative, you are getting hurt, you are feeling bad. Are you crying sometime? Not at all. We give the one more chance to him. Okay. We give the one more chance to him. Okay. So how do you explain to people when people are telling some negative about this industry? They're asking a lot of doubts. Are you talking or you're showing the, some proof or something? How you're handling it? If somebody asking about your income or somebody is asking about the industry. Yeah, first of all, some people are or community commerce industry. First, I said you are right. Why? Because that is his earlier experience or what he is seeing in market. Some people are failure in network marketing industry. That's why he was talking industry is wrong, just like he's saying. Next, what we are doing, we are explaining the successful people also. Then he realized that. See, sir, experience is totally different. Many people are having failure experience. They are permanently fixing in their mind, network is means it is a failure. No. What our job is, here is also success is there. Already percentages, high percentage success people are there in network marketing industry. We need to show that. We need to convince him. Whether it is first time or second time, we are giving the extra second opportunity. Means giving the second opportunity means if you are talking so many negatives, is a better way, sir. After 1 hour or after one day, once again, I want to meet you, sir. Okay. Stopping is better. 1 hour or half an hour later, one more discussion is there. We need to talk again. Okay. Thank you, Anandji. Anandji, Karnataka, top 10 mein number one position hai. Congratulations for that. Thank you, sir. Okay, so friends, यहाँ पर आपको मैं बताना चाहता हूँ. I want to tell you one thing, just a few more points about follow up. Customer is always right. Never argue with the customer. And sometimes confidence is different and arrogance is different. हमें विश्वास, हमारा जो कॉन्फिडेंस जो है वो दिखाना चाहिए. कभी हमें एरोगेंट नहीं बनना चाहिए. एंड कस्टमर को हमेशा वी शुड ट्रीट देम ही इज राइट. जैसे आनंद जी वाज टेलिंग अ वेरी वेरी इंपॉर्टेंट पॉइंट हियर, जो भी वो कहते हैं इट इज राइट. यू हैव नो राइट टू टेल नो. तो वॉट एवर, सबसे पहले व्हाट वी हैव टू डू इज देयर आर फोर स्टेप्स ऑफ डूइंग द फॉलो थ्रू.
जब भी कोई कुछ कहना चाहते हैं, ऑब्जेक्ट करते हैं, रिजेक्ट करते हैं या कुछ सवाल उठाते हैं, सो दीज फोर स्टेप्स हैज टू बी वेरी वेरी क्लियरली फॉलोड. अगर ये फोर स्टेप्स हम लोग फॉलो करते हैं, सो दिस बिकम्स अ वेरी इजी वे ऑफ कन्वर्टिंग द नो इनटू यस. नो जो है उसको यस में कन्वर्ट करने के लिए दिस इज द प्रोसीजर. प्रवीण जी, कैन यू सी द स्क्रीन? यस सर. यस. सो फर्स्ट थिंग जब आपके जो कस्टमर होते हैं या प्रोस्पेक्ट, वो आपको कुछ भी कहें, व्हाटएवर क्वेश्चंस आर आस्क्ड, यहां पर एक सजेशन है, क्वेश्चंस आर द आंसर्स. व्हाटएवर क्वेश्चंस दे हैव, वो लोग जो क्वेश्चन पूछते हैं उसके अंदर ही एक्चुअली आंसर है. एंड यू शुड नेवर गिव, मे बी समटाइम्स, मैं आपको बताना चाहता हूं, हर सवाल का जवाब जवाब नहीं होना चाहिए. कभी कभी सवाल का जवाब एक और सवाल भी हो सकता है. Once again, let me tell you, every question need not be answered with an answer. You can be reply the question with another question. Right? For example, आपका बिजनेस जो है ये मनी चेन है. जब आपको कोई कहता है कि ये मनी चेन है, सो आपको उस टाइम पे उनको फिर से पूछना है, सर थैंक यू फॉर योर ओपिनियन. सबसे पहले आप ये जो वर्ड जो है ये अपनाइए. व्हेनेवर यू डू फॉलो अप और एनी काइंड ऑफ डिस्कशन, ऑलवेज यू शुड बिगिन योर स्टेटमेंट. आपका रिप्लाई जो है ये हमेशा थैंक यू से शुरू होना चाहिए. थैंक यू फॉर योर ओपिनियन सर, फर्स्ट पॉइंट. क्योंकि जब मतलब आदमी सामने वाला AK-47 लेके खड़ा है, आपके पास अगर AK-57 है तो वो आदमी और आपको फायर करेगा. तो सबसे पहले हमें उस आदमी के सामने उसका जो अस्त्र जो है AK-47 उसे नीचे रखवाने के लिए सबसे वेरी वेरी नाइस टेक्निक इज नेवर से नो. कभी नो आपको नहीं कहना चाहिए. सेकंड थिंग, ऑलवेज अप्रिशिएट द पर्सन फर्स्ट थिंग. सो बिगिन द स्टेटमेंट विथ अ थैंक यू. Second one, start the statement with an appreciation. So, for example, Praveen ji, I want to use your example. आप मेरे साथ आज लड़ने वाले हैं. मैं आपके साथ ये technique यहाँ पर demonstration लोगों को देना चाहता हूँ. Okay? So, Praveen ji, अभी अभी आपका presentation आप complete किए हैं. So, अभी follow up में हैं हम लोग, right? Okay. So, we are in the follow up session and you are the guest and I am the introducer. Yeah, I am the upline यहाँ पर. Okay? So, you have to tell me something very negative about this business. जो अभी अभी presentation दिया. So, मैं आपको सबसे पहले, I will welcome you. Praveen ji, welcome. Today, you are here to discuss about the presentation, what you saw here. आपने जो presentation देखा. तो Praveen ji, मुझे बताइए, आपको presentation कैसे लगा? Presentation तो ठीक है, लेकिन ऐसे presentation में बहुत सुना. बहुत पहले मैं जब 10 साल पीछे मैं एक ऐसे बहुत सारा कंपनी को देखा था. ये वही ये चेनलिंक जैसा है. सेम बिल्कुल बिल्कुल वो चेनलिंक है ना ये. अच्छा राइट. सो प्रवीण जी, फर्स्ट ऑफ ऑल आपने बिल्कुल सही कहा. सी माय स्टेटमेंट, क्या बोलना चाहिए? आपने बिल्कुल सही कहा. So first thing, okay? So Praveen ji has told me, तो अभी बोल रहा हूँ. So सबसे पहले Praveen ji, I want to appreciate you. आपने बहुत अच्छा एक opinion बताया. बिल्कुल सही कहा सर. बहुत सारे company हैं market के अंदर. You are 100% right. And मैं आपको appreciate करना चाहता हूँ सर, because आपका दिल का जो आपकी दिल की जो बात है वो आपने आज openly मेरे साथ यहाँ पर मेरे सामने रखा. तो first of all, thank you very much. कि आप बहुत ही फ्रैंकली बात कर रहे हैं. देखो यहां पर मैं 12,390, 24,780 आपको सेल्स क्लोजिंग है, फॉलो अप, ये कुछ नहीं बोल रहा हूं. मैं सबसे पहले इस आदमी का दिल जीतने की कोशिश कर रहा हूं. यहां पर मुझे कोई बहस में या आर्ग्यूमेंट में नहीं पढ़ना चाहिए. फर्स्ट थिंग इज प्रवीण जी, व्हेन ही सेज अ नेगेटिव, क्योंकि क्या होता है, सी द वर्ल्ड इज प्रोग्राम, यू नो मोस्ट ऑफ द पीपल इस दुनिया के अंदर लोग ऐसे हैं, जब कोई तू बोलता है हम बोलते हैं तू तू बोलते हैं. अब ये तू तू मैं जो है इसमें कभी हमें पढ़ना नहीं चाहिए. डोंट रेसल. देखो फॉर एग्जांपल सचिन तेंदुलकर एंड हेनरी ओलोंगो का जो सामना हुआ था, मुकाबला हुआ था,
हेनरी ओलोंगो का बॉल इतना तेज आ रहा था. हेनरी ओलोंगो, मे बी यू पीपल डोंट रिमेम्बर हेनरी ओलोंगो. हेनरी ओलोंगो का जो करियर जो है उसमें सबसे बड़ा डेंट सचिन तेंदुलकर ने लगाया. सचिन ने तो हेनरी ओलोंगो, आई फॉरगेट अबाउट हेनरी ओलोंगो, शोएब अख्तर फॉर एग्जाम्पल, और यू नो मैकग्रैथ, मैकग्रैथ. सो एक फास्ट बॉल जब आता है, जब बैट्समैन के सामने, इफ यू आर अ वेरी स्किल्ड बैट्समैन लाइक सचिन, विराट कोहली, सुनील गावस्कर, डॉन ब्रैडमैन और महेंद्र सिंह धोनी, आपके सामने जब एक एक्सेलेंट बैट्समैन के सामने फास्ट बॉल आता है, द बैट्समैन इज थ्रिल्ड. यही आपको मैं बताना चाहता हूं, द बैट्समैन इज थ्रिल्ड, क्योंकि बहुत कम एफर्ट डालते हुए उस गेंद को सिक्स बाउंड्री हम पहुंचा सकते हैं फॉर अ सिक्सर. दिस इज व्हाट यू शुड अंडरस्टैंड. जब कोई आदमी नेगेटिव फोर्स में आता है, हमारे फॉलोअप में जब नेगेटिव फोर्स में आता है, आपको पता रहना चाहिए अगर इसको पॉजिटिव में कन्वर्ट किया जाए तो उसी फोर्स में ये बाउंड्री में जा सकता है. जो आदमी आज मेरे साथ इतना पावरफुली नेगेटिवली आर्ग्यू कर रहा है, अगर इस आदमी को मैंने थोड़ा सा ट्विस्ट दिया, जस्ट लाइक सचिन तेंदुलकर टैपिंग द बॉल, ये जितना फास्ट मेरे अगेंस्ट आ रहा है, शायद कल इतना ही फास्ट ये बंदा मेरे टीम में वन ऑफ द फास्टेस्ट स्टार 250 बन सकता है. दिस इज व्हाट यू हैव टू आइडेंटिफाई एज अ स्मार्ट बिजनेसमैन, लाइक अ वंडरफुल स्किल्ड बैट्समैन. जो फोर्स में आता है उसको टैप करना बहुत ईजी होता है. सो ऑलवेज रिमेंबर, वेन अ पर्सन इज आस्किंग एनी काइंड ऑफ क्वेश्चन, फर्स्ट थिंग उसका जो ईगो जो है वो हमें सेटिस्फाई करना होगा. यू हैव टू सेटिस्फाई द ईगो ऑफ दैट पर्सन. सो फर्स्ट थिंग, प्रवीण जी फिर से एक बार नेगेटिव बोलिए. वो सर ये ऐसा चेन लिंक मैं बहुत देखा हूँ एक्चुअली, और इस लिंक चेन लिंक चलता नहीं ज्यादा दिन एक्चुअली. ये क्या होता है कभी कभी लोग ना हाथ छोड़ने से सब लोग गिर जाता है, ऐसे चेन लिंक मैं बहुत देखा हूँ एक्चुअली. ये चलता नहीं एक्चुअली, हमारे यहाँ पे तो बिल्कुल चलता नहीं. ओके सो ओके राइट. सो प्रवीण जी नमस्कार. नमस्कार, सबसे पहले प्रवीण जी आपको मैं बहुत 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 थैंक यू बोलना चाहता हूं, क्योंकि आपने आपका बहुत अच्छा ओपिनियन मुझे बताया. थैंक यू वेरी मच. और 100% प्रवीण जी मैं आपको बताना चाहता हूं, 100% यू आर राइट. अब देखिए क्या प्रवीण जी के पास और कोई बुलेट बचा है? नहीं, क्योंकि मैंने उनके सारे बुलेट्स कब्जा कर लिया. अपने प्यार से, अपने अपनी अच्छी बातों से, और अपना जो स्किल जो है, जो लोगों से लड़ना नहीं चाहिए उस स्किल से मैंने प्रवीण जी को कब्जा कर लिया. राइट. एंड मैंने उनको ये भी कहा, प्रवीण जी आपने जो कहा बिल्कुल ठीक है. अरे भाई, जब किसी लोगों के बीच में मारा मारी होता है, ये इंपॉर्टेंट नहीं है कि किसने पहले मारा, ये इंपॉर्टेंट है कौन नीचे गिरा. राइट. ये KGF मूवी का डायलॉग है. तो तो यहां पर भी जब प्रवीण जी ने मुझे बहुत पंच दिया, बढ़िया पंच, मुझे वो पंच लेना है. आप लोगों को एक चीज बताना चाहता हूं, अगर आप एक बॉक्सिंग चैंपियन बनना चाहते हैं, मोहम्मद अली वन ऑफ द ग्रेटेस्ट हेवीवेट बॉक्सिंग चैंपियन, जिनके चेहरे पे इट इज एस्टिमेटेड अराउंड 1 lakh पंचेस ही हैज टेकन. इट इज एस्टिमेटेड अराउंड 1 lakh पंचेस. सो व्हेन यू वांट टू बी अ बॉक्सिंग चैंपियन, ये इंपॉर्टेंट नहीं है कि आप कितने पंचेस देने के लिए रेडी हैं, ये इंपॉर्टेंट है कि आप कितने पंचेस लेने के लिए रेडी हैं. तो यहां पर आई वॉन्ट टू टेल यू वन थिंग, जब प्रवीण जी ने मुझे एक पंच दिया, मैं वो पंच बहुत ही स्माइल के साथ मैंने एक्सेप्ट किया. तो फर्स्ट थिंग आई वॉज रेडी टू रिसीव दैट ऑब्जेक्शन या वॉट एवर नेगेटिविटी. सेकेंड पॉइंट मैंने प्रवीण जी को अपने स्माइल के साथ, अपने ग्रेटिट्यूड थैंक यू के साथ, और अपनी अप्रिसिएशन या कॉम्प्लीमेंट के साथ मैंने उनको बहुत अच्छा फील करवाया. लेट मी टेल यू, मैं आपको बताना चाहता हूं, आपके हाथ में दुनिया की बेस्ट अपॉर्चुनिटी है या दुनिया की बेस्ट प्रोडक्ट है, जो भी है,
आपको जब तक पसंद नहीं करेंगे, आपके दिया हुआ प्रोडक्ट या सर्विस भी लोग पसंद नहीं करेंगे. रिमेंबर दिस ऑलवेज. आप जब तक लोग आपको पसंद नहीं करेंगे, आपका प्रोडक्ट या जो सर्विस है उसको भी आपसे एक्सेप्ट नहीं करेंगे. सो ऑलवेज रिमेंबर दैट यू आर द प्रोडक्ट ऑफ द प्रोडक्ट. यू मस्ट बी द प्रोडक्ट ऑफ द प्रोडक्ट. यू आर द एक्चुअल प्रोडक्ट. तो लोगों को आपका एटीट्यूड पसंद आना चाहिए. सो नेवर आर्ग्यू. डू नॉट बी एरोगेंट. ऑलवेज बी कॉन्फिडेंट और स्माइल. जस्ट स्माइल. ओके. सो प्रवीण जी सेड दिस. सो आई हैव ऑलरेडी टेकन दैट एंड आई टोल्ड हिम ओके. एंड नाउ ऑब्जेक्शन हैंडलिंग का 4 पावरफुल स्टेप्स आपको मैं बताना चाहता हूं. 4 पावरफुल स्टेप्स. ओके. फॉर एग्जाम्पल प्रवीण जी मेरे क्या बोलूं मैं और प्रवीण जी यहां पर चौधरी मोहल्ले में रहते हैं. हम लोग चौधरी मोहल्ले राजौरी गार्डन में हम लोग रहते हैं. तो वो मेरे पड़ोस हैं. वो मेरे पड़ोस हैं और चौधरी मोहल्ले में हम लोग 15 साल से रहते हैं और हम लोग एक कंपनी में काम करते हैं जहां पर वो मुझे जानते हैं और मैं उनको जानता हूं. राइट. तो अभी प्रवीण जी का रिप्लाई आ गया है. सी हाउ आई एम गोइंग टू डू दिस. ओके. सो प्रवीण जी वंस अगेन सेम ऑब्जेक्शन. ये सब चेन लिंक है, नहीं चलता है. ऐसा ऐसा जो चेन लिंक में बहुत देखा हूँ. एक्चुअली पिछले 10 साल से मैं देख के आया हूँ. बहुत धोखा देते ये लोग. एक्चुअली ऐसा चेन लिंक नहीं चलते, बिल्कुल नहीं चलते. ठीक है. इस चेन लिंक में क्या होता है ना, शुरू में जो लोग एक्चुअली पैसे बनाते हैं, बाद में ना बीच में जो आते हैं ना वो और नीचे जो आते हैं वो सब गिर जाते हैं. एक्चुअली नहीं चलेगा ये चेन लिंक. मैं बहुत देखा हूँ एक्चुअली. बस अच्छा प्रवीण जी फर्स्ट ऑफ ऑल फिर से ओके प्रवीण जी एक्सेलेंट. बहुत बढ़िया. मैं आपको बिल्कुल अप्रिशिएट करना चाहता हूं, थैंक यू कहना चाहता हूं. बिकॉज आपने मैं आपका दोस्त हूं और मुझे आपने ओपनली अपना ओपिनियन बताया. इसके लिए आई वॉन्ट टू रियली रियली थैंक यू. वंडरफुल प्रवीण जी, बिकॉज आई रियली लाइक योर एटीट्यूड. राइट. फर्स्ट थिंग. सेकेंड थिंग प्रवीण जी, आपने जो कहा बिल्कुल सही है. राइट. देखिए अभी मैं वो 4 स्टेप्स बता रहा हूं. प्लीज लिसन केयरफुली ऑल दोज हु आर विद अस अराउंड 975 पीपल. राइट. मैं अभी ऑब्जेक्शन हैंडलिंग का मैं स्टेप्स यहां पर डेमोन्स्ट्रेट कर रहा हूं प्रवीण जी. सो ऑब्जेक्शन हैंडलिंग का फर्स्ट स्टेप है दोस्तों लिसन. ऑब्जेक्शन हैंडलिंग का फर्स्ट स्टेप है लिसन. हमारे दोनों कान खोल के हमें सुनना होगा कि आगे सामने वाला जो है वो जो भी हमसे कहना चाहता है. वी हैव टू लिसन. फर्स्ट थिंग इज लिसन टू दैट. ओके. सुनने के बाद सेकेंड स्टेप है आपको मिमिक्री करना होगा. मिमिक्री का मतलब जैसे सामने वाला बात किया उसी लैंग्वेज में आपको डेमोन्स्ट्रेट करके फिर से सेम रिपीट करना पड़ेगा. तो फर्स्ट स्टेप है लिसन. ओके. लिसन कंप्लीटली. सेकेंड स्टेप बिकम अ मिमिक्री आर्टिस्ट. प्रवीण जी ऐसे मार्केट में बहुत सारी कंपनियां हैं और मैं भी पिछले 10 साल से इतने सारी कंपनीज देख चुका हूं और मुझे भी 100% ये लगता है कि आपने अभी जो कहा बहुत सारे लोग होते हैं जो इस तरह के मतलब स्कीम्स करते हैं. यही है ना आपका कहना प्रवीण जी. राइट. बिल्कुल. मुझे बिल्कुल. वो रिपीट करना है और प्रवीण जी से पूछना है कि क्या यही आपने कहा. क्योंकि पहली बार जब मैंने सुना तो प्रवीण जी का ईगो सेटिस्फाई हो गया और उनके पास अभी बुलेट्स बचा नहीं है. क्योंकि कोई इंसान एक ही चीज को दोबारा उसी इफेक्ट के साथ नहीं कह सकता है. जैसे एक आदमी ने कहा ये सब चेन लिंक है, नहीं चलता है, मतलब पहली बार कहेगा लेकिन दूसरी बार उसका एनर्जी कम हो जाता है. वो उसी एनर्जी के साथ दोबारा आपको बोल नहीं सकता है. राइट. सो फर्स्ट टाइम जब मैंने उनका ईगो सेटिस्फाई कर दिया, जब मैं रिपीट भी किया तो प्रवीण जी एकदम शांत हो गए. दिस इज अ साइकोलॉजिकल प्रोसेस. प्रवीण जी एकदम शांत हो गए. सो फर्स्ट थिंग लिसन. द सेकेंड स्टेप इज रिपीट द स्टेटमेंट. उन्होंने जो कहा उसको मिमिक्री करना है. बिल्कुल. मार्केट में इस तरह बहुत सारी कंपनियां हैं और मैं 10 साल से बहुत सारी कंपनी को आप देख चुके हैं और इस चेन लिंक के ऊपर आपका बिल्कुल विश्वास नहीं है क्योंकि ये कभी कभी चेन आगे जाके टूट भी सकता है. यही है ना प्रवीण जी आपका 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 कहना. राइट. सो व्हेन आई रिपीट द स्टेटमेंट प्रवीण जी और भी अब अल्फा स्टेट में चले गए, मतलब और भी शांत हो गए. राइट. अब मुझे
टेक्निक यूज करना होगा, फील फेल्ट फाउंड. फील फेल्ट फाउंड ये टेक्निक जो है वेरी वेरी पावरफुल काम आता है फॉलोअप में स्पेशली. राइट राइट. सो अब देखिए मैं ये टेक्निक यूज करूंगा प्रवीण जी के साथ. सब लोग मेरे साथ हैं तो एक बार थम्स अप दीजिए सब लोग. मैं ऑडियो मतलब ऑडियंस से पूछ रहा हूं, प्लीज गिव मी वन थम्स अप. राइट, थैंक यू फॉर द थम्स अप. विट्टल नायक, संतोष डिसोजा, अन्नपूर्णा जैन, जिति टू सिमोन, प्रमोद सिंह, थैंक यू एवरीबॉडी, रियल सी टू. ओके, सो अब मैं ये टेक्निक यूज करने जा रहा हूं. 5 मिनट के अंदर हमारा प्रोग्राम आज खत्म होने जा रहा है. सो टेक्निक ये है फील फेल्ट फाउंड. अब देखिए फील फेल्ट फाउंड का मतलब ये इट्स लाइक अ पास्ट प्रेजेंट एंड फ्यूचर. ओके, फील फेल्ट फाउंड. ओके, तो मुझे प्रवीण जी को सबसे पहले, मैं उनको कभी गलत साबित नहीं कर सकता हूं. सो वेरी वेरी इंपॉर्टेंट एग्जाम्पल, में कभी कस्टमर का नहीं लेना चाहिए, एग्जाम्पल हमेशा खुद का लेना चाहिए. स्पेशली इंश्योरेंस सेक्टर में जो लोग हैं वो जब इंश्योरेंस किसी को सेल करने जाते हैं कभी ये नहीं बोलना चाहिए सर आपके फैमिली फोटो में आपका फोटो नहीं रहा तो कैसे रहेगा. ये बहुत ही डेंजरस है क्योंकि कस्टमर का एग्जाम्पल कभी नहीं लेना चाहिए. लेकिन मैं खुद का एग्जाम्पल ले सकता हूं, सर मेरा फैमिली जो है मेरे ऊपर डिपेंडेंट है तो अगर मैं अगर नहीं रहूंगा तो मेरे फैमिली का क्या होगा. सो दिस इज कॉल्ड एज अ बेटर वे ऑफ डेमोन्स्ट्रेटिंग. सो कभी ये नहीं बोलना चाहिए सर आप जिंदा नहीं रहेंगे तो आपके साथ क्या होगा. ऐसे अगर पूछेंगे तो आदमी को चोट लगेगा, आदमी द पीपल विल गेट हर्ट. सो यहां पर भी फील फेल्ट फाउंड में मैं प्रवीण जी को कभी भी मैं चोट नहीं पहुंचा सकता हूं, बिकॉज इफ आई विन द आर्ग्यूमेंट आई लूज द सेल. सो मुझे यहां पर अपना खुद का मतलब अभी सिचुएशन ऐसा है, प्रॉस्पेक्ट इज बिहेविंग लाइक अ फूल. पॉइंट यही है, प्रॉस्पेक्ट एक्चुअली मतलब वो समझने की कोशिश नहीं कर रहे हैं, उनको समझ में आया नहीं है. लेकिन मैं ये थोड़ी बोल सकता हूं डायरेक्टली जाके प्रवीण जी आपको अक्कल नहीं है, ऐसे अगर बोलूंगा तो मेरा सेल खत्म. राइट, मुझे इनडायरेक्टली ये बताना है प्रवीण जी को, प्रवीण जी जिस प्रकार से आप सोच रहे हैं वो रॉन्ग है, एक्चुअली आपको ऐसे सोचना होगा. ये मुझे कैसे विदाउट हर्टिंग मिस्टर प्रवीण जी कैसे मैं बता सकता हूं. राइट, सो मैंने ये टेक्निक अपनाया अपने लाइफ में, आप लोग भी अपने दोस्त लोगों के साथ अपने प्रोस्पेक्ट के साथ ये यूज कर सकते हैं. जैसे उस जमाने की बात कर रहा हूं, वंस अपॉन ए टाइम, एक था राजा एक था रानी, वंस अपॉन ए टाइम जब मैं फिजिकली फॉलो करता था उस टाइम पे कोरोना का डर नहीं था तो किसी को मैं हैंडशेक दे देता, हैंडशेक दे के बोलता था क्या बात है प्रवीण जी आज आपने ये प्रूव कर दिया कि आप और मैं एक ही जैसे इंसान हैं, हम लोग एक जैसे इंसान हैं. आपको पता है जब हरिप्रसाद मेरा जो स्पॉन्सर जब 3 हफ्ते पहले मेरे पास प्रेजेंटेशन देने को आया, प्रवीण जी आप बिलीव नहीं करेंगे, मैंने एग्जैक्टली आपको अभी जो फील हो रहा है मुझे भी वो ही फील हुआ था और हरिप्रसाद जी को मैंने सीधा मुंह पे बोल दिया था ये सब नहीं चलेगा, चेन लिंक है और ये सब लोगों को मतलब उल्लू बनाने का काम है. प्रवीण जी मुझे बहुत अच्छा लगा, आप और मैं अच्छे दोस्त ही नहीं हम लोग एक जैसे सोचते हैं. सो पॉइंट नंबर 1, मैंने प्रवीण जी को उस एग्जाम्पल से हटा दिया और मैंने अपने आप को वहां पर लेकर आ गया. मैं अपने आप पर कॉमेडी कर सकता हूं, अपने आप को उल्लू साबित कर सकता हूं ताकि मैं गेस्ट को समझा सकता हूं कि आप ऐसे ना रहो. सो ये है टेक्निक, दिस इज कॉल्ड एज फील फेल्ट फाउंड. सो प्रवीण जी को मैंने हैंडशेक दिया और बोल दिया प्रवीण जी 3 हफ्ते पहले जब हरिप्रसाद जी मेरे घर के पास आए थे मैंने बिल्कुल आपके जैसे ही बात किया. अगर आपको यकीन नहीं है वाइफ से पूछिए, मेरी बीवी से पूछिए आप, वो भी बताएगी आपको. मैं और आपको बताना चाहता हूं, यहां पर तो आप अकेले हैं प्रवीण जी, जब मेरे पास हरिप्रसाद जी आए थे ना मैं और मेरी वाइफ दोनों मिलके उनके साथ लड़े थे हम लोगों ने आर्ग्यू किया. आपको पता है मैंने तो यही कहा ये सब नहीं चलेगा हरिप्रसाद जी, बिल्कुल यही कहा. लेकिन यू नो इंग्लिश में एक शब्द है बट, BUT, इसका मतलब है आप जो भी कह रहे हैं वो पूरा अभी जीरो है, अब जीरो से फिर शुरू करना. मतलब अब तक जो मैंने कहा
वो सच नहीं है, ये कहने का इंग्लिश के अंदर एक वर्ड है बट, और हिंदी में व्हाट इज द वर्ड, व्हाट इज द वर्ड इन हिंदी, लेकिन, लेकिन ये शब्द जो है वर्ड उसको आप सही तरीके से प्रयोग कर सकते हैं तो आपको समझ आएगा। लेकिन तो प्रवीण जी जब हरिप्रसाद जी मेरे घर पे आए थे हम लोग टूट पड़े थे उनके ऊपर, हम लोग उनसे लड़ रहे थे, आर्ग्यू कर रहे थे, लेकिन आपको एक पॉज लेना पड़ेगा वहां पर क्योंकि दिस इज द टाइम फॉर शिफ्टिंग द परसेप्शन, आपका पैराडाइम शिफ्ट होगा राइट। तो बताना है लेकिन प्रवीण जी आपको पता है एक्चुअली मैं गलत था। देखो अभी आप नहीं बोल रहे कि प्रवीण जी गलत है आप बोल रहे हैं लेकिन मैं गलत था, आई वॉज रॉन्ग। क्यों पता है प्रवीण जी, मैं इतना आर्ग्यू कर रहा था विदाउट द नॉलेज ऑफ द इंडस्ट्री, इंडस्ट्री के बारे में मुझे पता। देखिए आप बैंक में काम करते हैं प्रवीण जी, मैं भी बैंक में काम करता हूं, आप और मैं भाषण दे सकते हैं बैंकिंग के बारे में लेकिन नेटवर्क मार्केटिंग के बारे में मुझे पता नहीं। हाँ मैंने सुना था वो सिंह जी ने पैसा लगाया, ये अग्रवाल ने पैसा लगाया था, वो शर्मा जी ने पैसा लगाया था, लेकिन हम लोगों ने थोड़ी नेटवर्क किया था, मैंने थोड़ी नेटवर्क किया था। प्रवीण जी आपको तो पता है मैं अपने घर से ऑफिस, ऑफिस से घर, इस दुनिया में मैं मतलब घूम रहा हूं पिछले 15 साल से, मुझे नेटवर्क मार्केटिंग का कुछ भी पता नहीं है एक्चुअली प्रवीण जी। ये सच मुझे उस दिन हरिप्रसाद जी ने समझाया और मैं समझदार था, समझ गया। अब देखिए इनडायरेक्टली आप प्रवीण जी को बोल रहे हैं आप भी समझदार हो तो समझो, और वहां पर माइंड में जो शिफ्ट हुआ है उसको एस्टैब्लिश करने के लिए एक छोटा सा प्रूफ दिखाना जरूरी होता है। वो प्रूफ कुछ भी हो सकता है, जैसे फॉर एग्जांपल प्रवीण जी देखिए ये जो आप देख रहे हैं ना यहां पर प्रवीण जी, हाँ ये मेरा लास्ट 3 हफ्ते का लगातार इनकम है, 2000 1500 2000 फिर से 2000 1500 and 1500 राइट। सो ये मेरा इनकम है प्रवीण जी। एक्चुअली अगर उस दिन मैं प्रवीण हरिप्रसाद जी का बात अगर नहीं मानता तो आज भी मुझे इतना इनकम नहीं आता। ये मेरा छोटा सा शुरुआत है प्रवीण जी। एक चीज मैं बताना चाहता हूं, आप बिल्कुल समझदार हैं, मैं भी समझदार हूं, आप मेरे बारे में जानते हैं, मैं बहुत कुछ जानता हूं, लेकिन इस इंडस्ट्री के बारे में, इस बिजनेस के बारे में मैं कुछ नहीं जानता। तो हरिप्रसाद जी ने मुझे ठीक से समझाया कि स्कीम क्या होता है, प्रोडक्ट बेस्ड जेन्युइन कंपनीज क्या होता है। आपको पता है प्रवीण जी अभी आपका जो बेटा अभी कॉलेज में पढ़ रहा है बीकॉम, उसके सिलेबस में है नेटवर्क मार्केटिंग। डोनाल्ड ट्रंप अभी का जो प्रेसिडेंट ऑफ यूएस है, उन्होंने किताब लिखा है और उनके खुद के नेटवर्क मार्केटिंग था इससे पहले। और वॉरेन बफेट जो दुनिया की बेस्ट इन्वेस्टर या इन्वेस्टमेंट गुरु माना जाता है, वो खुद अपने नेटवर्क मार्केटिंग चला रहे हैं, द पैम्पर्ड शेफ। एक्चुअली प्रवीण जी ये सब कुछ मुझे पता नहीं था, मैं समझदार था इसीलिए मैं समझ गया। देखो अब मैं आर्ग्यू करते रहूं या इनकम लेते रहूं ये मेरे ऊपर था, तो मैंने उस दिन आर्ग्यूमेंट छोड़ दिया, मेरा अब इनकम आना शुरू हो गया। तो अभी देखिए मेरा आप भूल जाइए, हमारा जो वो बिष्णु है ना जो मोहल्ले में रहता है, बिष्णु का 15 मतलब अभी 15-20 दिन पहले मेरे से पहले उसने शुरू किया, उसका वीकली 4000 का चेक बन रहा है। वो देख के मैं हैरान हो गया, वो बिष्णु जो कोई मतलब ज्यादा मतलब स्मार्ट नहीं है वो अगर कमा सकता है, अरे प्रवीण जी आप तो इतने स्मार्ट हैं, आप और मैं अगर मिलेंगे तो हम कैसे कमा सकते हैं राइट। वो बिष्णु का इनकम देख के मैं हैरान हो गया था, उसका 5000 का चेक बन रहा है वीकली राइट। तो अभी मेरे हाथ में यही था। तो प्रवीण जी क्या आपका जो क्वेश्चन जो है आपको वो क्लैरिफाई हुआ है? तो इस प्रकार से फोर्थ स्टेप है फील फेल्ट फाउंड, यानी प्रवीण जी आपको अब जो फील हो रहा है वो मुझे भी वैसे ही फील हुआ था, आज आप जो महसूस कर रहे हैं वैसे ही मैंने भी महसूस किया था, मैंने भी सोचा था, लेकिन एक्चुअली
ये सच है, ये मुझे पता चला, फाउंड, मुझे ये समझ में आया और ये मुझे पता चला, राइट? सो दिस इज कॉल्ड एज द फील फेल्ट फाउंड टेक्निक. एंड फाइनली तो प्रवीण जी का जो डाउट है वो कंफर्म करना है हमें. प्रवीण जी, इज योर डाउट क्लैरिफाइड? ओके, सो 100% दिस इज द what do you call the process of follow through. Aaj abhi bhi 944 lovely people are with us. So all of you,